بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وسادة الأتقياء وسيد المرسلين سيدنا وحبيبنا وقرة أعيننا محمد وعلى آله وأهل بيته وصحبه أجمعين أما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا وأن الذين لا يؤمنون بالآخرة أعتدنا لهم عذابا أليما ويدعو الإنسان بالشر دعاءه بالخير وكان الإنسان عجولا وقال تعالى يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا وقودها الناس والحجارة عليها ملائكة غلاظ شداد لا يعصون الله ما أمرهم ويفعلون ما يؤمرون قال النبي صلى الله عليه وسلم أكرموا أولادكم وحسنوا آدابهم وقال عليه الصلاة والسلام ما نحل والد ولدا أفضل من أدب حسن او کما قال علیہ الصلاۃ والسلام۔ دو باتیں اس وقت میں ہم آپ کے سامنے رکھنا چاہتے ہیں، مستورات بھی ہوتی ہیں اور مرد حضرات بھی ہوتے ہیں، اور یہ ہماری اصلاً ماہانہ مجلس ہے، اس میں مختلف علاقوں سے، مہاراشٹر سے، کرناٹک سے، آندھرا سے، رائل سیما سے مختلف حضرات دوبارہ آنا شروع ہو گئے ہیں اور آ رہے ہیں، اس لیے ایک عام بات ہے اور ایک خاص بات ہے جو اس موقع پر کہنی ہے۔ اس موقع پر ہم نے چونکہ کوئی بڑا جلسہ کرنے کا موقع نہیں ہے، حالات نہیں ہیں، اس لیے طالب علموں کو جن کا تکمیل حفظ باقی تھا اور اس کی تیاری شعبان میں کر لی گئی تھی، بچوں کو کپڑے دلا دیے گئے تھے، ان کے لیے دستار کا انتظام کر لیا گیا تھا، سندیں تیار کر لی گئی تھی، سب کر کے بس تھوڑا سا وقت باقی تھا کہ یہ اچانک وبا آئی، بلا آئی، اور ہمارے ہی شامت اعمال سے ہم علم کے، قرآن کے پڑھنے پڑھانے کی سرگرمیوں سے محروم کر دیے گئے۔ تو اس کے بعد جو طلبہ افتا کے تھے انہیں بلا کر کے ان کو تکمیل اور ان کی سند دے دی گئی، دستار بندی کر دی گئی۔ کچھ عرصے کے بعد دور حدیث کے طالب علموں کو بلا کر انہیں بھی دستار بندی کر کے انہیں بھی رخصت کر دیا گیا، جو کام انہیں کرنا ہے اس کی ہدایت دے دی گئی، ان کو جو نصیحت کرنا تھا کر دی گئی۔ اب اس وقت میں یہ طے ہوا کہ جو طلبہ گزشتہ سال کے حافظ بن گئے تھے ان کا کام باقی رہ گیا ہے، تو انہیں اس وقت اس مجلس میں بلا لیا گیا ہے۔ تو تھوڑی بات اس سے متعلق اور تھوڑی بات ہماری اپنی معمول کی مجلس سے متعلق عرض کرنا ہے، اور اگر آپ غور کریں تو یہ بات کامن ہے، عام ہے، سب کے لیے ہے، سب علاقوں کے واسطے ہے۔ میں نے جو قرآن مجید کی ایک آیت شروع میں پڑھی ہے وہ قرآن مجید کی فضیلت و اہمیت سے متعلق ہے، قرآن کی تاثیر، قرآن کی دعوت، قرآن کا فائدہ، اس سے متعلق ہے۔ اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں ان ھذا القرآن یہدی للتی ہی اقوم، یقیناً یہ قرآن وہ دولت ہے جو سیدھے رستے کی رہنمائی کرتا ہے، التی ہی اقوم، وہ راستہ جو سیدھا ہے، اس سیدھے رستے کی رہنمائی قرآن کرتا ہے۔ ان ھذا القرآن یہدی للتی ہی اقوم، اور یبشر المؤمنین الذین یعملون الصالحات، اور جو اس سیدھے رستے کو قبول کر کے اس سیدھے رستے پر آ جاتا ہے اور ایمان لے آتا ہے، پھر اب اعمال صالحہ میں لگ جاتا ہے، ان لہم اجرا کبیرا، وہ خوشخبری سناتا ہے ان کو کہ ان کے لیے بہت بڑا اجر اللہ کے پاس ہے، اس کی خوشخبری سناتا ہے۔
اور ان الذین لا یؤمنون بالآخرہ، جو لوگ آخرت پہ ایمان نہیں لاتے. تو قرآن بتاتا ہے کہ اعتدنا لہم عذابا علیما، ہم ان کے لیے دردناک عذاب تیار کر کے رکھے ہوئے ہیں. ویدعو الانسان بالشر دعاءہ بالخیر، انسان برائیوں کی دعائیں کرتا ہے، جس کو ہم لوگ بد دعا کہتے ہیں، تو بد دعائیں کرتا ہے اس طرح جس طرح اچھی دعائیں کرنا چاہیے. دعاءہ بالخیر، جیسے خیر کی دعائیں کرتے ہیں، خیر مانگتے ہیں، خیر طلب کرتے ہیں، خیر کو چاہتے ہیں، بھلائیوں کا اللہ تعالیٰ سے ہم دعا التجا کرتے ہیں، جیسے خیر کی التجا کی جاتی ہے ایسے وہ شر کی التجا کرتا ہے، برائیوں کو چاہتا ہے اپنے لیے، یا تو نادانی سے یا پھر آخرت کی اہمیت دل میں نہ ہونے کی وجہ سے وہ اپنے لیے شر مانگ رہا ہے اللہ تعالیٰ سے. جس کو خیر سمجھ رہا ہے وہ شر ہے، تو جو خیر مانگنا چاہیے تھا اس کے بجائے شر مانگ رہا ہے. جیسے مکہ کے مشرکین کہتے تھے، اگر آپ سچے ہیں تو عذاب لا کے دکھاؤ، آپ سچے ہیں تو اللہ کا قہر اتار کے دکھاؤ، آپ سچے ہیں تو قیامت لا کے بتاؤ. تو یہ شر کی دعوت ہے، شر کی دعا ہے، شر کی چاہت ہے. تو شر کی، برائی کی، اپنے لیے مصیبت، اپنے لیے نقصان کا ایسا مطالبہ کر رہے ہیں جیسے خیر کا کرنا چاہیے، بھلائیاں مانگنا چاہیے ایسے کر رہے ہیں. وَكَانَ الْإِنسَانُ عَجُولًا، انسان ہے بڑا جلد باز. تو اللہ تعالیٰ نے آگے ایک مضمون بیان کیا ہے پوری تفصیل سے، حقیقتیں یہ ہیں اور ہماری غفلتوں کا یہ حال ہے، دونوں کو اللہ تعالیٰ نے کھول کھول کے بتا دیا تاکہ اس قرآن کی روشنی میں لوگ التی ہی اقوم، جو سیدھا راستہ ہے اس کو پا لیں. سیدھا راستہ بغاوت کا نہیں ہے، سیدھا راستہ نافرمانی کا نہیں ہے، سیدھا راستہ اطاعت کا ہے. سمع و اطاعت کو سیدھا راستہ کہتے ہیں، نبی کی اطاعت، نبی کی بات ماننا، نبی کے رستے پہ چلنا، قرآن اسی کی دعوت دیتا ہے، قرآن اسی کی طرف لوگوں کو بلاتا ہے اور کہتا ہے من مانی چھوڑو، خواہشات کی پیروی چھوڑو. خواہشات کی پیروی یہاں نہیں کی جاتی، خواہشات کی پیروی کا بھی ایک عالم اللہ نے بنایا ہے اور وہ جنت ہے، وہاں خواہشات کی پیروی ہوگی، یہاں خواہشات کی پیروی نہیں ہوگی. یہاں خواہشات کو توڑا جائے گا اور اپنے رب کے احکام کی پیروی کی جائے گی اور اپنے رب کی ہدایتوں کی پیروی کی جائے گی. چار دن کی زندگی ہے، اس زندگی میں خواہشات توڑنا سیکھ لو، اس زندگی میں اللہ کی ماننا سیکھ لو، اس زندگی میں نبی کے رستے پر چلنے کے لیے جو مشکلات پیش آئیں ان مشکلات کو گوارا کرنا سیکھو. چند دن کی بات ہے، بہت رہو گے بھی نہیں، رہنا چاہو گے بھی تو نہیں رہو گے اس دنیا میں. یہ کتنی زندگی ہے، 60, 70, 80, 90 برس بہت ہو گئی، بہت ہو گئی زندگی کسی کی. اب لوگ کہتے ہیں کہ 100 برس، تو کہتے اس کا گنیز بک آف ورلڈ ریکارڈ میں نام لکھاؤ اس کا، کیونکہ اتنے دن جی گیا، اس کو کیوں جینا چاہیے تھا دنیا میں اتنے دن. تو وہ دنیا کا عجوبہ بن جائے گا جو زیادہ دن رہے گا. تو رہنا ہی نہیں ہے اس دنیا کے اندر، بہت بہت کوئی آدمی گیا 80 تک گیا، اور تھوڑے سے اقل قلیل 90 برس تک گیا، اور اس کے آگے کوئی گیا تو وہ دنیا میں لوگوں کے لیے حیرت کا سبب. یعنی جینے والے بھی کہتے ہیں کہ اتنا کیسے جی لیا، اتنے دن کیسے رہ گیا دنیا کے اندر. جو نہیں مرنا چاہ رہے ہیں وہ بھی اس کے زندہ رہنے پر تعجب کر رہے ہیں کہ سب کیوں زندہ رہ گیا اتنا. تو تعجب اس لیے ہو رہا ہے کہ دنیا کی ریت معلوم ہے سب کو، دنیا کا اصول معلوم ہے کہ اتنا تو رہنا نہیں ہوتا ہے اس دنیا میں، اس سے پہلے ہی چلے جانا ہوتا ہے اس دنیا سے. تو اس دنیا سے چلے جانے کا سب کو یقین ہے، اس دنیا میں نہیں رہیں گے اس کا سب کو یقین ہے، ہندو کو ہے، مسلم کو ہے، اور ہر مذہب والے کو ہے کہ دنیا میں موت سے کسی کو رستگاری نہیں ہے، موت سے کسی کو چھٹکارا نہیں ہے. جب موت سے بچنا ہے ہی نہیں تو آخر مر کے کہیں تو جاتا ہوگا. تو بہت سی قومیں وہ ہیں جو کہتی ہیں کہ مرنے کے بعد کچھ بھی نہیں ہے، مرنے کے بعد کچھ بھی نہیں ہے، مریں گے وہ ختم ہو جائیں گے، قصہ ختم، جلا دو، دفن کر دو،
उसके बाद वो मट्टी बन गई, राख बन गए, जो भी बन गए, अब उनका वजूद फना हो गया, ख़त्म हो गया, अब इस वजूद का कोई मतलब ही नहीं, आगे कुछ वजूद नहीं उनका, वो ये कहते हैं। बाज़ ये कहते हैं कि आदमी फना हो जाता है, उसकी रूह रह जाती है, और यही रूह जो है वो अदल बदल करती रहती है। एक जन्म में आदमी ने अगर अच्छी ज़िंदगी गुजारी तो वो अच्छे आमाल एक जिस्म बन जाते हैं और उसकी रूह उस जिस्म में आ जाती है और फिर दुनिया में एक अच्छा इंसान बढ़ जाता है। और अगर दुनिया में उसने बुरी ज़िंदगी गुजारी है तो उसकी रूह जो है उसके आमाल बुरा जिस्म बन जाते हैं और वो रूह उसके अंदर आती है और एक बुरा इंसान दुनिया में वजूद में आ जाता है। तो बस का ख्याल ये है कि बस वो एक दफ़े अल्लाह ने जितने इंसान बनाए थे बस वो तीही रूहें हैं, यही रूहें जिस्म बदल बदल के आती रहती हैं। अच्छे काम करते हैं तो अच्छा इंसान इस दुनिया में आता है और बुरे काम करते हैं तो बुरा इंसान इस दुनिया में आता है। गोया उनके हाँ जन्नत दोजख यही दुनिया है, इसी दुनिया में अच्छे तो अच्छे, बुरे तो बुरे, वापस यहीं आ जाना है और कहीं और आलम नहीं है, वो किसी दूसरे आलम के कायल नहीं। तो एक तबका वो है जो मरने के बाद फना का कायल है, एक तबका वो है जो मरने के बाद इसी आलम में आने का कायल है, किसी दूसरे आलम को नहीं मानता, किसी दूसरी दुनिया को नहीं मानता। एक तबका वो है आलम आखिरत को मानता है और कहता है कि हर इंसान मर कर इस जहां से उस जहां में मुंतकिल हो जाता है और आलम आखिरत में चला जाता है। लेकिन हम लोग अल्लाह के बहुत चहीते और प्यारे लोग हैं, इसलिए हम कितने भी बुरे होंगे तब भी जन्नत ही में जाएंगे, जहन्नम हमारे वास्ते नहीं है। वो जहन्नम किसी के लिए होगी होगी, लेकिन हमारे लिए जहन्नम नहीं है, हमारे लिए जन्नत कंपलसरी है, तय है जन्नत। क्यों? नहनु अबनाउल्लाह व अहिब्बाहु। वो कहते हैं कि लयत खुलल जन्नत इल्ला मन काना हूदन औ नसारा, जन्नत में या तो यहूदी जाएंगे या ईसाई जाएंगे और कोई जन्नत में नहीं जाएगा। जन्नत हमारे बाप की जागीर है, जन्नत हमारे लिए। एक तबके का यह अकीदा है। अल्लाह ने फरमाया तिल का अमानियुहुम, ये बस उनकी उमंगें हैं, उनकी आरजुएं हैं, हकीकत ऐसा कुछ भी नहीं है। हकीकत यह है कि सबका जायज़ा लेंगे, सबको परखेंगे, सबका हिसाब होगा, फिर जो जगह के लायक जो होगा वहाँ भेजेंगे हम। चाहे अच्छा होगा तो अच्छी जगह भेजेंगे, बुरे आमाल लाएगा बुरी जगह भेजेंगे, वो हम तय करेंगे उसकी ज़िंदगी को देखकर उसके मुताबिक। तो ये ख्याल भी इस तबके का गलत। तो जो लोग आखिरत नहीं मानते उन्हें आखिरत के लिए जीने की ज़रूरत ही क्या है, उनको आखिरत के लिए जीने की कोई ज़रूरत नहीं। जो लोग कहते हैं कि इंसान दुनिया में अच्छा जन्म या बुरा जन्म बन जाता है, दूसरे जन्म में आ जाता है, तो उन लोगों का इतना है कि वो ज़रा शरीफाना ज़िंदगी गुजारते हैं, अच्छे रहते हैं, क्योंकि उनका एतकाद उन्हें कहता है फिर इस दुनिया में एक जलील रुसवा इंसान बन के मत आओ, इस दुनिया में दोबारा अच्छे आदमी बन के आओ, अच्छे रहो, अच्छे बन के आओ। तो थोड़ा बहुत शरीफाना ज़िंदगी वो गुजारते हैं, किसी पे जुल्म नहीं करते, किसी पे ज़्यादती नहीं करते, अच्छी ज़िंदगी गुजारते, अच्छे अखलाक से जी लेते हैं। बाकी उनको आखिरत बनाना उनके सामने भी नहीं है, इसलिए उनको आखिरत ही नहीं है तो आखिरत को क्या बनाएंगे वो। अब यहूदी रह गए तो यहूदी कहते हैं है तो सही आखिरत, जन्नत भी है दोजख भी है, लेकिन दोजख वो हमारे वास्ते नहीं, हमारे वास्ते जन्नत तय है। तो अब इनको आखिरत की फिक्र की क्या ज़रूरत है, कैसे भी रहें जाना जन्नत ही में है इनको, तो ये भी नहीं करते अपने आखिरत की फिक्र। इसके बाद ईसाई हैं, आसमानी मज़हब रखते हैं, कुछ अकीदे तो आसमानी और नबियों वाले रखते हैं। तो ईसाई लोग कहते हैं मरना है, दूसरा आलम भी है, उस आलम में जन्नत भी है जहन्नम भी है, और अच्छे आमाल से जन्नत में जाते हैं और बुरे आमाल से जहन्नम में जाते हैं, लेकिन खुदावंद यसू मसीह के खून हमारे गुनाहों का कफ़ारा हो गया है, इसलिए अब हम कितने भी गुनाह करें हज़रत ईसा जो उनके अकीदे में मक़तूल हैं मसलूब हैं और उनका खून बहा है, ये खून बहना उनकी उम्मत के क़ियामत तक के गुनाहों का कफ़ारा हो गया है। लिहाजा इस बदअकीदगी की वजह से ईसाइयों को भी नेक बनने की कोई ज़रूरत नहीं है।
उन्हें नेक बनने से क्या मतलब, बुरे बनने से, बुरी जित कितने भी बुराई करें सब ख़त्म। ईसाई लोग क्या करते हैं, क्रिसमस के मौके पर चर्च में जाते हैं और वहाँ उनका पादरी बैठता है और उसके सामने एक गिलास रखा हुआ होता है, उसमें छोटा सा सुराख होता है, इस सुराख में सर डालकर चुपके से अपने बड़े बड़े गुनाहों का जिक्र करते हैं। अब वो सारे गुनाह सुनने के बाद ये कहता है कि अच्छा ठीक है चलो हमने तुम्हारे गुनाह माफ़ कर दिए, और उसके सर पे हाथ फेरता है, वो सर निकाले, वो बिल्कुल माँ के पेट से जैसे पाकीज़ा हूँ ऐसे पाकीज़ा आ जाते हैं। तो हर साल साल भर जिना करो, बदकारी करो, चोरी करो, शराब पियो, लूटो, मारो, जो चाहे करो, और क्रिसमस के दिन माफ़ी हो जाएगी सब उनकी। और अगर इस दुनिया में नहीं हो सकी तो हजरत मसीह का खून इनके गुनाहों का कफ़ारा हो जाएगा, और वो कहते हैं कि जन्नत में तो हम ही जाएंगे। तो सोचिए कि उनको क्या है आखिरत की फ़िक्र, उनको क्या है सीधे रास्ते की तलाश। तो ये सीधे रास्ते की तलाश इस दुनिया में किसी कौम को नहीं, किसी कौम को नहीं है सीधे रास्ते की तलाश। सीधे रास्ते की तलाश इस दुनिया के अंदर अगर किसी के अंदर पैदा होती है तो उसको सीधा रास्ता मिल जाता है, चाहे यहूदी हो, ईसाई हो, हिंदू हो, बुद्धिस्ट हो, जैन हो, सिख हो, कोई हो, अगर उसको सीधे रास्ते की तलाश है तो वो ढूंढेगा, और जब ढूंढेगा तो उसे सीधा रास्ता मिल जाएगा, क्योंकि अल्लाह ने सीधा रास्ता दिखाने के लिए कुरान नाजिल फरमाया है। ये कुरान जामिन है सीधा रास्ता दिखाने का, इसका काम है सीधा रास्ता दिखाना। इन हादल कुरान यहदी लिल्लती ही अक्वम, ये कुरान रहनुमाई करता है उस दीन की जो सीधा दीन है, उस रास्ते की जो सीधा रास्ता है, उस अकीदे की जो सीधा अकीदा है, ये कुरान उसकी रहनुमाई करता है। ये कुरान का काम है। अगर कुरान है तो हिदायत है, कुरान नहीं तो हिदायत ख़त्म। इसलिए अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त जब हिदायत का सिलसिला बंद करना चाहेंगे कुरान को उठा लेंगे, इल्म उठ जाएगा, कुरान सबसे पहले उठ जाएगा। जब कुरान उठा लिया जाएगा हिदायत का रास्ता बंद। जब तक कुरान है हिदायत मौजूद है इस दुनिया में, जब तक कुरान है हिदायत मौजूद है। इसलिए हुजूर अलैहिस्सलाम ने फरमाया दो चीज़ें छोड़ के जा रहा हूँ, एक अल्लाह की किताब और एक मेरा उसवा, मेरी सुन्नत, मेरा तरीक़ हयात, ये मैं छोड़ के जा रहा हूँ। ये दोनों को मिलाकर मजबूती से थाम लोगे तो तुम भटक नहीं सकते, तुम्हें शैतान भटका नहीं सकता। लन तज़िल्लू, हरगिज नहीं बहकोगे सीधे रस्ते से। मगर ये दोनों को मिलाना है, किताबुल्लाह सुन्नत रसूलिल्लाह, ये दोनों को मिलाना है। अगर कोई किताबुल्लाह को ले ले भटक गया, अगर कोई सुन्नत रसूलिल्लाह को ले ले भटक गया, जिसने दोनों को जमा कर लिया वो सीधे रास्ते पर है, क्योंकि दोनों के मजमूए में हिदायत है। कुरान को अल्लाह ने हिदायत कहा है बेशक, लेकिन नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तालीमात बयान कुरान है, बयान कुरान। कुरान में अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने फरमाया इन अलैना जमअहु व कुरआना, और उसके आगे फरमाया सुम्मा इन अलैना बयाना। इस कुरान की हिफाजत भी हमारे जिम्मे है, और इस कुरान का बयान नाजिल करना और उस बयान की हिफाजत करना भी हमारे जिम्मे है। तो अल्लाह ने अपनी जिम्मेदारी में रखा, कुरान भी अल्लाह ने उतारा, बयान कुरान भी अल्लाह ने उतारा। बयान कुरान कहाँ है, वो सैयदना मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नतें हैं, हुजूर अलैहिस्सलाम की सुन्नतें, हुजूर अलैहिस्सलाम की हदीसें ने, हुजूर अलैहिस्सलाम की सुन्नतें। क्योंकि हुजूर ने ये नहीं फरमाया कि मैं तुम्हारे दरमियान कुरान हदीस छोड़ के जा रहा हूँ, ये नहीं फरमाया, बल्कि ये फरमाया किताब अल्लाह ही व सुन्नत रसूल ही, अल्लाह की किताब और उसके रसूल की सुन्नत छोड़ के जा रहा हूँ। तो किताब व सुन्नत का मजमुआ हिदायत है, किताब व सुन्नत का मजमुआ इस्लाम है, किताब व सुन्नत के मजमुए में दीन है। अगर कोई कुरान में तलाश करे उसे दीन नहीं मिल सकता पूरा, और अगर कोई हदीसों में तलाश करे तो पूरा दीन नहीं मिल सकता, पूरा दीन मिलेगा दोनों को जमा करने से, दोनों को जमा करने से। कुरान को, बयान कुरान को, दोनों को जमा करेंगे, किताबुल्लाह को, सुन्नत रसूलिल्लाह को,
दोनों को जमा करेंगे तब जाके ये दीन मिलेगा। इसलिए कुरान मजीद पढ़ लेना काफ़ी नहीं। बहुत से लोग सिर्फ कुरान पढ़ते रहते हैं और सिर्फ कुरान समझने की बातें करते रहते हैं और वो के आयत से ऐसी आयतें पेश करते हैं, जैसे मैंने एक आयत पेश की, इन्ना हादल कुरान यहदी लिल्लती ही अक्वम, ये कुरान ही सीधा रास्ता दिखाता है, ये कुरान सीधे दीन की तालीम देता है। तो कहते हैं कुरान काफ़ी है ना, तो कुरान मजीद पकड़ ली उन्होंने, अब का कुरान पढ़ो कुरान समझो, कुरान पढ़ो कुरान समझो, और इसी में लग गए। और ये जो कहते हैं ना कि बेसमझे पढ़ने से कोई फ़ायदा नहीं, ये बात हम भी मानते हैं, लेकिन ये जो दूसरे आम लोग कहते हैं उनके कहने हमारे कहने में ज़मीन आसमान का फ़र्क है, ज़मीन आसमान का फ़र्क है। इसलिए कि वो ये कहते हैं कुरान समझे बगैर नहीं पढ़ना चाहिए, तो उसका मतलब उनके पास ये होता है कुरान का तर्जमा भी पढ़ना चाहिए, कुरान का तर्जमा भी पढ़ना चाहिए और तर्जमा पढ़ के ख़ुद समझ लेना चाहिए। ये तो सरासर गुमराही का नाम है, सरासर गुमराही का नाम है, ये हिदायत नहीं है। हम कहते हैं कुरान पढ़ो कुरान समझो सुन्नत रसूलिल्लाह को लेकर, जब तक हदीसों को जोड़ा नहीं जाएगा कुरान करीम को समझ नहीं सकते। चुनाचे बहुत से फहम कुरान के मुद्दई पूरे गुमराह हो गए, पूरे 100% गुमराह हो गए, और उनकी अपनी हर गुमराही की दलील कुरान है, कुरान की आयत, कुरान की आयत, कुरान की आयत 100%। जैसे मसूद अहमद बी ए जमातुल मुस्लिमीन का बानी और मुहर्रिक है, ये मसूद अहमद क्या है, ये हर बात कुरान से कहता है, हर बात कुरान से। तो लोग मरहूम हो गए, जदीद तालीम याफ्ता तबका मरहूम हो गया, उसने कहा भाई हिदायत कुरान में है और ये हमारा कायद जो है वो हर बात कुरान से कहता है। हर वो बात जो कुरान से नबी की सुन्नत की रोशनी लिए बगैर कही गई गुमराही है। इसलिए कुरान से कहना काफ़ी नहीं है कि कुरान से कह रहे सब, कुरान से। हुजूर अलैहिस्सलाम फरमाया एक ज़माना आएगा, वो जल्द आएगा, कुछ खा पी के मोटे हो जाने वाले लोग, यानी गाफिल गाफिल किस्म के लोग, वो तकियों पे टेक लगाए बैठेंगे, सोफ़ों पे और तकियों से टेक लगा के बैठेंगे, और वो कहेंगे हसबुना किताबुल्लाह, हमें अल्लाह की किताब काफ़ी है। और जब उनके सामने कोई मेरी सुन्नत को पेश करेगा तो वो कहेंगे कि हमें ज़रूरत नहीं है अल्लाह के गैर की, हमारे लिए अल्लाह की किताब बहुत काफ़ी है। हुजूर अलैहिस्सलाम ने फरमाया वो मुझसे बरी हैं, मैं उनसे बरी हूँ, ना उनसे रिश्ता नाता करना ना उनके साथ बैठ के खाना पीना, ये हुजूर अलैहिस्सलाम ने बता दिया है। इसलिए जो कहते हैं किताबुल्लाह किताबुल्लाह, कुरान से बोलो कुरान में बताओ कुरान में है, समझ लो कि ये गुमराह हैं, काफिर हैं, इस्लाम से खारिज हैं, इनका कोई ताल्लुक इस्लाम से नहीं। पूरी उम्मत के नज़दीक, ये कोई मैं बैठ के मैं मेरी बात नहीं कह रहा हूँ, पूरी दुनिया के उलमाए उम्मत के नज़दीक अहल कुरान काफिर हैं, इस्लाम से खारिज हैं। वो अपने को अहल कुरान कहते हैं, हम उनको मुनकिर हदीस कहते हैं, क्योंकि उनका असल रोग कुरान पढ़ना नहीं है, उनका असल रोग हदीस छोड़ देना है, हदीस छोड़ देकर वो गुमराह हुए हैं। इसलिए हम उनको मुनकिर हदीस कहते हैं, वो अपने को अहल कुरान कहते हैं। अहल कुरान काफिर मुतलक हैं, कहीं कोई भी शख्स ये कहता है कुरान में बताओ कुरान में है क्या, समझ लो इससे रिश्ता नाता ना इसके साथ खाना पीना, हुजूर ने कह दिया अलग कर दो, बॉयकॉट, कोई उनसे हमारा रिश्ता नहीं। हम एक काफिर के साथ ताल्लुक़ रख सकते हैं क्योंकि वो अपने दीन को अपना दीन कहता है, इस्लाम को नहीं मानता, इसलिए हमको उससे ख़तरा नहीं। हम एक यहूदी के साथ ताल्लुक़ रख सकते हैं क्योंकि वो अपने दीन को दीन कहता है, इस्लाम को नहीं मानता। एक ईसाई अपना दीन अलग बताता है, इस्लाम को नहीं मानता। हम इनसे ताल्लुकात रख सकते हैं, इससे हमारे ईमान को ख़तरा नहीं है, क्योंकि ये क्लियर है, डिक्लेयर है कि उसका दीन अलग मेरा दीन अलग, इसलिए अब उतना ख़तरा नहीं है उससे। लेकिन हम अपने को अहल कुरान कहने वाले से रिश्ता नहीं रख सकते, हम अपने को जमातुल मुस्लिमीन कहने वाले से रिश्ता नहीं रख सकते, हम अपने को शकील को मसीह मऊद कहने वालों से रिश्ता नहीं रख सकते, हम किसी फयाज भैया के फितने में मुब्तला से रिश्ता नहीं रख सकते, हम किसी ऐसे शख्स से अपना ताल्लुक़ नहीं रख सकते, कादियानी से नहीं रख, क्यों? इस वास्ते कि ये अपने ही को मुसलमान कह रहे हैं, ये अपने ही को सच्चा दीन कह रहे हैं, तो कहीं इनकी बातों से आप सच्चे दीन को छोड़कर इनके झूठे दीन में न चले जाएं।
इसलिए उलमा जो मना करते हैं, बेदीनों से दूर रहो। हज़रत हकीम उल उम्मत रहमतुल्लाह अलैह ने 40 नसीहतें पूरी उम्मत को की कुरान हदीस की रोशनी में। मैंने उसकी तशरीह की लॉकडाउन में और उनको एक किताबी शक्ल पे छप भी गई वो, और बताया कि ये नसीहतें अहलुल्लाह की कितनी कुरान हदीस के उलूम का निचोड़ है। इसको लोग आजकल कहते हैं ना कि साहब जब कुरान हदीस है तो बुज़ुर्गों की बातें मलफूजात उनकी बात किस क्या ज़रूरत है, कुरान हदीस पढ़ लो। लेकिन देखो एक एक बात में कितनी आयतें कितनी हदीसें आ गई हैं कुरान की। इसलिए मैंने मेरा एक अरसे से ख्याल था कि इसकी शरह करना चाहिए और ऐसे बददिमागों का दिमाग सही होना चाहिए जो ये समझते हैं कि बुज़ुर्गों के मलफूजात में क्या रखा है, वो कितना कुरान हदीस का इत्र लिए हुए हैं, निचोड़ लिए हुए हैं, उनको समझ में आना चाहिए। और उनको चाहे समझ में आए ना आए, हमारे तबके को समझ में आना चाहिए कि इन बातों में कितनी हकीकत है और कितनी सच्चाई है, ये समझ में आना और अमल की तौफीक मिलना चाहिए। तो उन 40 बातों में एक बात ये भी है, बददीन आदमी से दूर भागे। जब इतने फ़िरके भी नहीं थे जब आपने ये बात कही, अब समझ में आता है कि बददीन आदमी से क्यों दूर भगाया है। इस वास्ते के किसी भी अकीदे के फिसले हुए के साथ रहोगे तुम्हारा भी अकीदा फिसलेगा। अब आप ये कहेंगे नहीं वो पुराना दोस्ताना है, बचपने का दोस्ताना था, भाई यहाँ तक था, अब उसके बाद जब मालूम हो गया कि इसका अकीदा ख़राब हो गया है या अकीदा ख़राब है पहले से, तो अब हमारा इसके साथ कोई ताल्लुक नहीं। अगर वो अपने दीन को इस्लाम से अलहदा कोई दीन कहता है तब तो उससे ख़तरा नहीं हमको, लेकिन वो अपने ही को मुसलमान कहता है, अपने ही को सच्चा इस्लाम पर अलम बरदार कहता है, वो ख़तरा है हमारे लिए। इसलिए हमें उससे दूर भगाया गया, रोका गया। अल्लाह ने कुरान मजीद में भी फरमा दिया है, अगर तुम इसके बाद के हमने मना कर दिया फिर भी बददीनों के साथ बैठोगे तो इन्नकुम इज़म मिस्लुहुम, हम तुमको उनमें हिसाब करेंगे, उन्हीं में शुमार कर देंगे तुमको, फिर दोस्ताना उस्ताने का खट्टा निकल जाएगा, अल्लाह उसी में शुमार कर देंगे। और इन्नल्लाह जामिउल मुनाफिकीन वल काफिरीन फी जहन्नम जमीआ, सबको जहन्नम में ले जाकर अल्लाह जमा कर देगा। इसलिए दूर रहना चाहिए। तो कुरान है तो हिदायत, पर ये बात जहन में रखें, हाफिज बनने वाले तलबा भी और ये सारी सारे सारे मुसलमान हमारी बहनें सब जहन में रखें, किताबुल्लाह सुन्नत रसूलिल्लाह से जुदा करके हिदायत नहीं है। क्योंकि जब बयान कुरान ही नहीं होगा तो कुरान कैसे समझोगे। ये जो कहा जाता है समझना समझना अपनी अकलों से समझना, तो उनकी अकलें तो सारा कुरान बदल के रखती और बदल रहे हैं लोग। उनको कुरान समझ के पढ़ के ये समझ में आ गया, उनको तर्जमा पढ़ के ये समझ में आ गया, उनको तर्जमा पढ़ के ये समझ में आ गया, लोगों ने तलाक़ें दिलवा दी और लोगों ने कुरान पढ़ के बहुत से हराम को हलाल कर लिया, उनको कुरान से वैसा समझ में आ गया, तो वो उनकी समझ है, वो अल्लाह का दीन है। जो नबी समझे वो कुरान है, और जो नबी और उनके अस्हाब नहीं समझ सके वो कुरान कैसे होगा, वो कुरान नहीं होगा। नबी इसलिए कि उन पर ही उतरा है, सहाबा का समझना इसलिए कि उनके सिलसिले में उतरा है कुरान, उनके सामने उतरा है, उनके सवालों के जवाब में उतरा है, और उनकी गलतियों पर उतरा है और उनकी खूबियों पर उतरा है। इसलिए पूरे सहाबा के मजमूए की ज़िंदगी कुरान से जुड़ी हुई है। अगर ये सब आपके सामने नहीं तो आयत का क्या मतलब है आपको कैसे समझ में आएगा, आयत किस बैकग्राउंड में किस पस मंज़र में उतरी है कैसे पता चलेगा आपको। जब वो नहीं समझ में आएगा तो ये नहीं समझ। इसलिए अल्लामा अनवर शाह कश्मीरी रहमतुल्लाह अलैह ने फरमाया कि जैसे कुरान मजीद का शान नुज़ूल पर काम हुआ है, किताबें लिखी गई हैं, जैसे अद्दुर्रुल मंसूर है और दूसरी किताबें हैं जो शान नुज़ूल पर लिखी गई हैं, फरमाया कि अगर हदीसों के शान वुरूद पर भी काम हो जाता तो उम्मत को दीन का समझना बहुत आसान हो। क्योंकि हुजूर अलैहिस्सलाम ने भी जो बातें कही हैं किसी पस मंज़र में कही हैं, वो ना मालूम हो और हदीस मालूम हो जाए तो वो भी नहीं समझ में आती कि क्या फरमा रहे हैं आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। इसलिए फहम कुरान के लिए हुजूर अलैहिस्सलाम और उनके अस्हाब की बातों से वाकिफ होना कंपलसरी है।
जो इन्हें हटाकर साइड में कुरान समझेगा वो सीधे रास्ते को कभी नहीं पा सकेगा। अब लोग कहते हैं कि साहब ये बात आप क्या कर रहे हैं, कुरान खुद जब दावा कर रहा है कि मैं सीधा रास्ता दिखाता हूं तो फिर दूसरों की क्या जरूरत आ रही है इसके अंदर, ये कहां से आपने लाया। तो उन लोगों को या तो वो बेचारे नादान होंगे या वो बेचारे दाना दुश्मन होंगे, वो सिर्फ कन्फ्यूज़न पैदा करने का काम करते हैं, वो शैतान के एजेंट हैं, उनका काम ही कन्फ्यूज़न पैदा करना उनका काम है। बसा औकात भोले भाले लोग होते हैं, उनको नहीं समझ में आई होती है बात। तो देखो उसका जवाब ये है कि कुरान खुद कहता है कि बग़ैर नबी के हिदायत मुकम्मल नहीं होती, कुरान खुद कहता है, इसलिए ये कुरान ही में है, कुरान में ही हमने इस पर ईमान लाया है। अल्लाह तबारक व तआला शानहु कुरान मजीद के अंदर इरशाद फरमा रहे हैं कि कुरान को मैंने हिदायत बनाकर उतारा है, वलाकिन जअलनाहु नूरन नहदी बिही मन नशाउ मिन इबादिना, यानी जअलनल कुरान वलाकिन जअलनाहु नूरन नहदी बिही मन नशाउ मिन इबादिना व इन्नका लतहदी इला सिरातिम मुस्तकीम। एक ही जगह अल्लाह ने बता दिया कि कुरान को हम हिदायत बनाकर उतारे हैं, अपने बंदों में से जिसको चाहते हैं उसके ज़रिए हिदायत देते हैं, और आप ए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आप भी सिरात मुस्तकीम की हिदायत देते हैं। तो ये दोनों मिल गए ना, दोनों के मजमूए से हमारे सामने हक आएगा, हमारे सामने कुरान आएगा। कुरान समझा नहीं जा सकता, और आपको मेरे इससे पहले बताया, बार बार बताया, इमाम आज़म अबू हनीफा रहिमहुल्लाह फरमाते हैं लौला सुन्नतु लमा फहीम अहदुम मिन्ना अल-कुरान, अगर सुन्नत न होती यानी हुजूर अलैहिस्सलाम की सुन्नतें न होती, बयान कुरान न होता, तो हम में से कोई कुरान ही को न समझ पाता। कुरान को समझने के लिए बयान कुरान की ज़रूरत है, अब बयान कुरान भी अल्लाह ने उतारा है, क्योंकि हुजूर अलैहिस्सलाम अपनी तरफ से कुछ भी नहीं कहते, वमा यंतिकु अनिल हवा इन हुवा इल्ला वहयुन यूहा, अल्लाह रब्बुल इज्जत ने खुद फरमा दिया है हमारे पैगंबर अपनी ख्वाहिश नफ्स से कुछ नहीं कहते, हमारी वही तुम्हें सुनाते हैं, हमारे अहकामात तुमको पहुंचाते हैं। हुजूर अलैहिस्सलाम ने एक दफ़े फरमाया, लिखने की बात आई तो फरमाया कि मेरी बातें सब लिख लो, मेरी बातें सब लिख लो, इस ज़ुबान की हिफाजत अल्लाह के ज़िम्मे है, इस ज़ुबान से हक जारी होता है, अल्लाह इससे हक जारी करते हैं। जब हुजूर अलैहिस्सलाम हज़रत उमर के बारे में फरमाते हैं इन्नल्लाहा ताला जालल हक अला लिसान उमर, तो उमर तो नबी के ग़ुलाम थे और नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की लिसान का तो क्या हाल होगा, वो अल्लाह की तरफ से बोलती है, अल्लाह के हुक्म से बोलती है, अल्लाह की हिफाजत में बोलती है, इसलिए वो भी वही रब्बानी है। उसको वही गैर मतलू कहते हैं, इसको वही मतलू कहते हैं। ये तिलावत की जाने वाली वही है, वो तिलावत नहीं की जाती नमाज में, उसके पढ़ने से नमाज नहीं होती, इस इतने हिस्से के पढ़ने से ही होती है, लेकिन ये भी वही है और वो भी वही है, और दोनों को वही कहा गया है और माना गया है। इसलिए कुरान मजीद के बारे में हमें अच्छी तरह समझ लेना चाहिए कि कुरान अल्लाह की किताब है, हिदायत नामा है, दस्तूर हयात है, अल्लाह ने ज़िंदगी का एक कामयाब निज़ाम इसमें रखा है, इसमें इबरत व मौइज़त अल्लाह ने रखे हैं, इसके अंदर अल्लाह तबारक व तआला शानहु ने हमारे वास्ते पिछले ज़माने के लोगों के हालात रखे हैं, इसमें अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने आने वाले ज़माने के हालात का इशारा दिया है, इसमें अल्लाह तबारक व तआला शानहु ने अहकाम नाजिल फरमाए हैं, इसमें हलाल व हराम रखा है, इसमें जायज़ व नाजायज़ रखा है, इसके अंदर अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने हमारी ज़िंदगियों के कज़ाया और लड़ाई और झगड़े और फितनों का हल रखा है, इसमें अल्लाह ताला ने सब कुछ रखा है, लेकिन ये है इशारे, और इसका बयान हुजूर अलैहिस्सलाम की ज़ुबान मुबारक में रखा है, उनके सीने में अल्लाह ने डाला और उन्होंने ज़बान मुबारक से बयान किया, खुद अमल किया और दूसरों को दिखाया। तो ये कुरान पूरा का पूरा, इसी से समझो कि हज़रत आयशा ने क्यों कहा था काना खुलुकुहु अल कुरान, हुजूर अलैहिस्सलाम कैसे थे,
तो कहा हुजूर अलैहिस्सलाम कैसे थे, देख रहा हूँ तो कुरान देखो जैसा कुरान है वैसे हुजूर अलैहिस्सलाम थे। यानी गोया कुरान का अमली बयान थे, तफसीर थे कुरान की, अमली तफसीर। तो इसलिए उनको देखना पड़ेगा, उनको देखे बगैर कुरान फहमी का तसव्वुर बातिल है। हुजूर अलैहिस्सलाम की तालीमात के बगैर कुरान फहमी का तसव्वुर बातिल है। इमाम बुखारी रहमतुल्लाह अलैह ने बुखारी शरीफ में कितनी आयतें किताबुत तफसीर में लिखी और उनकी तफसीर नबी से सहाबा से नकल की। इमाम मुस्लिम ने, इमाम तिरमिज़ी ने और तमाम मुहद्दिसीन ने हदीस की किताबों में किताबुत तफसीर लिखी है, कुरान की आयतें लिखी हैं और उसके तर्जमे के बारे में या तो नबी का कौल या सहाबी का कौल या सहाबा से बनकूल कौल उसमें जमा किया है। आसार ताबईन, आसार सहाबा या अहादीस मरफुआ सब उसके तहत जमा करती हैं। क्यों? इसी से कुरान समझा जाता है, इसको छोड़ के कुरान कैसे समझा जाता है। इसलिए कुरान पढ़ लेना काफ़ी नहीं, कुरान के हाफिज बन जाना काफ़ी नहीं, कुरान के आलिम बनना ज़रूरी है। कुरान का आलिम बनेंगे तो कुरान का हाफिज कुरान का हक अदा कर सकेगा, और अगर नहीं तो कुरान का हक नहीं अदा कर सकेगा। कुरान का हक वही अदा करेगा जो कुरान करीम को समझ सके, और जो कुरान को समझना चाहे उसको अहादीस नबवी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जानना ज़रूरी है, उसके वाकिफ होना ज़रूरी है, तो आलिम बनना ज़रूरी है। इसलिए हमारे एक उस्ताद थे, उस्तादुल असातिज़ा शेखुल मशाइख हज़रत मौलाना क़ारी अमीर हसन साहब नव्वरल्लाहु मरकदहू फरमाया करते थे, ऐसे मौक़ों पर जब बच्चे ख़त्म कुरान करते तो अपने उस्ताद हज़रत मौलाना अब्दुल लतीफ़ साहब नाज़िम आला मज़ाहिरुल्लूम सहारनपुर के हवाले से कि जो हाफिज़ आलिम नहीं है वो आधा हाफिज़ है, और जो आलिम हाफिज़ नहीं है वो आधा आलिम है। गोया इसका मतलब ये हुआ कि जो आलिम हाफिज़ नहीं है उसके पास बयान कुरान तो है, कुरान नहीं है, और जो हाफिज़ सिर्फ हाफिज़ है उसके पास कुरान तो है, बयान कुरान नहीं है। तो ये आधा हाफिज़ वो आधा आलिम, दोनों चीज़ों को जमा करो तो फिर ये कुरान निखर के हमारे सामने आएगा, कुरान खुल के हमारे सामने आएगा, हमें इसके कलामुल्लाह होने की जो खसूसियात हैं वो सामने आएंगी, और इस कलाम के हरफ हरफ नुक्ते नुक्ते से उलूम के दरिया बहते हुए दिखाई देंगे अगर हमने दोनों चीज़ों को जमा किया। अगर दोनों को जमा नहीं किया तो फिर कोई ख़ास फ़ायदा तो नहीं। इतना ज़रूर है कि हाफिज़ कुरान होना एक शरफ़ है, ये शरफ़ मिल जाएगा, एक शरफ़ है, एक इज्जत है, एक बुजुर्गी है कि उसके सीने में अल्लाह ने अपने कलाम को महफूज रखा। ये कम इज्जत नहीं है, ये कोई छोटी मोटी दौलत नहीं है, ये भी बहुत बड़ी है। लेकिन अगर कुरान के नज़ूल नाजिल किए जाने का मकसद हासिल करना चाहते हैं तो हाफिज़ आलिम भी बने, तब जाकर वो कुरान के नज़ूल के मकसद को समझ सकेगा और समझ सकेगा। और हमारे बाद दोस्त अहबाब ऐसे होते हैं, लोग आते हैं मुलाकात करते हैं, तो बच्चे यहाँ तो बच्चे हिफ्स करते हैं माशाल्लाह, इतने बच्चे हाफिज़, उन लोगों का पहला लफ्ज़ ये होता है कि अरे मौलाना ये बच्चों को खाली आप लोग रटा देते तो इससे क्या फ़ायदा है, ये कहते हैं। पहली बात यही होती उन लोगों की, बस कुरान तो पढ़ना समझना चाहिए ना, कुरान समझना चाहिए। तो एक साहब तो मुझसे कहने लगे कि मैं तो कुरान बच्चों को ऐसा पढ़ा रहा हूँ कि समझा भी दे रहा हूँ उसके साथ कुरान। तो मैंने कहा कि खुदा करे कि पहले आप समझे हुए हों और उसके बाद समझा रहे हों तो बहुत अच्छी बात है, और अगर आप ही समझे हुए ना हों तो खुद भटका हुआ दूसरे को कहाँ रास्ता दिखा सकता है। खुफ्तारा खुफ्ता कह कुनत बेदार, सोए हुए को सोए हुआ कब जगा सकता है। आप ही नहीं जानते कि कुरान क्या है और आप बच्चों को क्या कुरान समझा रहे होंगे, वो जो आपको समझ में आया होगा वो समझा रहे होंगे, वो नहीं है कुरान। कुरान वो है जो नबी को समझ में आया है, जो कुरान वो है जो सहाबा को समझ में आया है, और आपने उनकी ज़रूरत ही नहीं समझी अपने वास्ते। जब उनकी ज़रूरत ही नहीं समझी तो कुरान क्या तुम्हारे सीने पर उतरा है, और क्या अल्लाह ने बयान कुरान तुम्हारे दिल पर उतारा है? जब तुम्हारे दिल पर नहीं उतारा तो वसीलों को छोड़ कर कहाँ चले गए? ये तो वसीला था सहाबा और नबी, कुरान फहमी का वसीला थे, उन्हीं को छोड़ दिया आपने। जब उन्हीं को छोड़ दिया तो कहाँ से मिल गया कुरान आपको? ना कुरान आपके सीने पे उतरा, ना बयान कुरान आपके सीने पे उतरा। वो भी नबी पर उतरा, वो भी नबी पर उतरा, और नबी के सहाबा नबी से डायरेक्ट लिए हुए हैं। इसलिए उनको छोड़कर कोई बात सब अबस है, गुमराही है, सरासर गुमराही है।
इन गलतियों से निकली है। ये मीडिया ने और दुनिया के दुश्मना ने, इस्लाम ने, इस्लाम के मिटाने के दरपे लोगों ने, कुछ जदीद तालीम याफ्ता लोगों को जिनको ये सारी तफसीलात नहीं मालूम है, उन्हें बेवकूफ़ बना दिया है और उनके जहन में ये बात बिठा दी है और उसके बाद उन लोगों को जरी कर दिया है। तो भी पढ़ लो कुरान, तुम ही समझ लो, तुम ही दीन की तफहीम कर लो, तशरी कर लो, किसी की क्या ज़रूरत है। तो अगर ऐसा होता तो अल्लाह ताला आप ही के दिल पे उतार दिए होते। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त को भी क्या ज़रूरत थी कि वो नबी के दिल पे उतारें और नबी के दिल पे उतार कर फिर बयान भी उतारें, फिर उस बयान का सहाबा को वारिस बनाएं, फिर सहाबा से ताबईन, ताबईन से तबे ताबईन, और फिर यूँ होते होते दीन हम तक पहुँचे। अल्लाह को इतनी मुश्किलात पैदा करने की क्या ज़रूरत थी। लेकिन यही निज़ाम फितरत इंसानियत के मुताबिक था, अल्लाह ने इसी को कायम किया। लोगों ने बहुत कहा था कि इकट्ठे क्यों नहीं उतरा, इकट्ठे क्यों नहीं उतरा कुरान, इसे लोगों ने एतराज़ किया था। लौला नुज़िला अलैहिल कुरान जुमलतन वाहिदा, तो अल्लाह ने फरमाया कि वजह तफसील नहीं बताई अल्लाह ने, बस अल्लाह ने फरमाया कदालिक, हाँ हमने ऐसे ही उतारा है। क्यों? लिनुथब्बिता बिही फुआदक व रत्तलनाहु तरतीला, ताकि आपके कल्ब में हम उसको मजबूती से बिठा दें और ताकि हम आहिस्ता आहिस्ता उसको हम समझा दें और वाजह कर दें। तो लोग एतराज़ करते हैं, हर एतराज़ का जवाब देने की कोई ज़रूरत नहीं है। सच्चाई बताओ, सच्चाई पेश करो, हकीकत वाक़या पेश करो। जब यह सामने आएगा तो दूध का दूध पानी का पानी हो जाएगा। जिनके दिमाग मुतासिर हो चुके हैं दुश्मना ने इस्लाम की साजिशों से, वो हरगिज़ नहीं मानेंगे, वो अपने ही रस्ते पे रहेंगे। और जिनके दिमाग मुतासिर नहीं हुए, बेचारे भोले थे, समझ नहीं पाए थे, समझाएंगे, समझ जाएंगे। देखो हज़रत मुफ्ती महमूद हसन साहब गंगोही रहमतुल्लाह अलैह बहुत बड़े आलिम दीन गुजरे हैं, उलमा तलबा तो जानते हैं, हिंदुस्तान के फ़कीहुल असर थे, मुफ्ती आज़म थे दारुल देवबंद में, बड़े आलिम थे। हज़रत मुफ्ती महमूद हसन साहब गंगोही रहमतुल्लाह अलैह ने एक दफ़े इरशाद फरमाया, एक होती है गबावत, एक होती है गवायत। दो लफ्ज़ अरबी के बताए, मसदर अरबी के, एक है गबावत और एक है गवायत। फरमाया गबावत का तो हल है इस दुनिया में, गवायत का कोई हल नहीं। गबावत के माना है कम फहमी और गवायत के माना है भटकना, रास्ते से गुमराह हो जाना, ये गवायत है। तो फरमाते कुछ लोग गबावत में मुबतला है, कुछ गवायत में मुबतला है। गवायत में मुबतलाओं का कोई हल नहीं है, अल्लाह ने भटका दिया है, भटक गए हैं, उनका कोई हल नहीं है। जो गबावत में मुबतला है उनका हल है, हल ये है कि जिन्हें अल्लाह ने इल्म फहम दिया है, वो जब उनको समझाएंगे तो वो समझ लेंगे, क्योंकि उनकी अकल अकेली नहीं चल सकी, उनके अकल को हेल्प किया गया तो उसने समझ लिया, मान लिया और सीधे रास्ते से वो नहीं हटे, और वो हटना भी नहीं चाह रहे थे, इसलिए वो समझ गए। तो उलमा का इल्म गबावत का हल बन जाएगा, लेकिन दुनिया के किसी बड़े से बड़े हादी की ताकत वो गवायत का हल नहीं बन सकती। यहाँ तक कि नबी का कि हिदायत की कुव्वत, फैज़ान की कुव्वत, वो भी गवायत का हल नहीं निकाल सकती। क्या हुआ, अबू तालिब मुसलमान हुए नहीं हुए? अबू लहब, अबू जहल, ये गबी लोग नहीं थे, ये बहुत ज़हीन लोग थे, लेकिन इन्होंने खुद अपने लिए भटकने को पसंद कर लिया था, इसलिए नबी इनको हिदायत नहीं दे सके। अल्लाह ने फरमाया इन्नका ला तहदी मन अहबबता वलकिन्नल्लाह यहदी मन यशा, इसीलिए हर खुतबे में कहा जाता है मन युज़लिलिल्लाहु फला हादियला व मन यहदिल्लाहु फला मुज़िल्लला, अल्लाह जिसको हिदायत दे दे उसे कोई भटका नहीं सकता, और जिसे अल्लाह भटका दे उसे कोई हिदायत नहीं दे सकता। इसलिए गवायत से खुदा की पनाह मांगना चाहिए। गबावत कोई मुसीबत नहीं है, मैं खुद से नहीं समझ पा रहा हूँ, एक आलिम के पास चले जाऊँगा, सब समझ लूँगा, मेरा मसला हल हो जाएगा, मेरा काम निकल जाएगा। गबावत मुसीबत नहीं है, गबावत ऐब नहीं है, बल्कि गवायत ऐब है, बला है, मुसीबत है। इससे अल्लाह की पनाह मांगनी चाहिए कि अल्लाह हमें भटकने वालों में शुमार मत फरमा, हमें उन लोगों में मत कर दे जिसको तुझे हिदायत देने से
दस्तबरदारी अख्तियार कर ली, उससे उन लोगों में हमें मत कर दे। तो इसलिए कुरान अजीम किताब है, कुरान हादी और रहनुमा है, और उसकी अपनी तफसील के साथ यानी नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मुबारक तालीमात को जोड़कर ये कुरान मजीद हिदायत है और रहनुमाई है। इसका हिफ्ज करना भी फजीलत है, इसका पढ़ लेना भी फजीलत है, इसकी तिलावत पर अज्र है। हज़रत महीसुन्ना रहमतुल्लाह अलैह फरमाते थे कि अगर कुरान मजीद के पढ़ने से यानी बग़ैर समझे पढ़ने से क्या फ़ायदा, अगर कोई एक है तो फरमाते थे कि या तो वो जाहिल है या बेदीन है या दोनों बातें। शुरू में ऐसे याद कराते थे लेकिन बाद में हजरत ने इसकी ताबीर बदल दी और ये फरमाया अगर कोई ये कहे कि कुरान बेसमझे पढ़ने से कोई फ़ायदा नहीं है तो वो या जाहिल है या बेदीन है या दोनों बातें हैं, ये फरमाते थे। फ़र्क ये हो गया कि पहले क्या फ़ायदा, तो भाई सवाल करने का तो हक है, इसलिए सिर्फ इतना बोल देने से वो गुमराह नहीं हो जाएगा, लेकिन वो तय कर दे कि बेफ़ायदा है, जैसा बहुत से लोग बोलते हैं बेफ़ायदा है तोते की तरह रटने से क्या फ़ायदा है, और मानते नहीं कि इसमें कोई फ़ायदा है, तो ये गुमराही की बात है, ये जहालत की बात है, ये बेदीनी की बात है। कुरान करीम अपनी ज़ात में चाहे समझ में आए चाहे न समझ में आए हर सूरत में नाफ़े है। ये कौन कहता है कि समझना नहीं चाहिए, लेकिन अगर चलो छोटे बच्चे हैं उन्होंने रट लिया 5 साल की उम्र में, 7 साल की उम्र में, 8 साल की उम्र में, 12 साल की उम्र में, कितने बच्चे हाफिज़ कुरान होते हैं, क्या वो कुरान जैसी अजीम किताब को समझ भी सकते हैं? अभी तक मुखातब भी नहीं है अल्लाह के शरीयत के, तो मुकल्लफ़ भी नहीं है उसके, तो क्या समझ सकते हैं? लेकिन इसके बावजूद ये उनके लिए शरफ़ नहीं है, ये उनका कितना बड़ा शरफ़ है कि उनके सीने में अल्लाह की किताब महफूज है। अल्लाह की किताब के 30 पारे, 114 सूरतें, 6666 आयतें अल्लाह के कलाम की। शेखुल हदीस नदवतुल उलमा हज़रत मौलाना ज़करिया साहब संभली दामत बरकातहुम अल्लाह उन्हें सेहत सलामत नसीब फरमाए, ये फरमाया था एक दफ़े कि देखो अगर किसी को मालूम हो जाए कि वो दरख्त जिससे अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने हज़रत मूसा से कलाम किया था, एक दरख्त था ना शजर तूबा जो वादी सीना में, हजरत मूसा अलैहिस्सलाम एक सफ़र में जा रहे थे, उस सफ़र में एक दरख्त था, उस दरख्त से अल्लाह ने उनको ख़िताब किया था, ऐसा लग रहा था कि दरख्त में से ख़िताब हो रहा है, दरख्त में एक आग जल रही थी, रोशनी हो रही थी, उस आग में से आवाज़ आ रही थी, आवाज़ तो हर जानिब से आ रही थी क्योंकि अल्लाह की आवाज़ को समत नहीं है, किसी जहत से नहीं आती, इसलिए अल्लाह ताला की आवाज़ उनको हर तरफ से आई, सब तरफ से सुनाई दे रही थी, लेकिन एक जगह से आई। वो दरख्त बड़ा मुबारक है, एक अरसे तक यहूदी उस जगह पर जाते थे और उसे पूजते थे और गोया एक तरह की बुत परस्ती करते थे, वो सब अलग बात है, सिर्फ ये बता रहे हैं हज़रत फरमा रहे हैं अगर किसी को पता चल जाए कि वो दरख्त जिससे अल्लाह ने मूसा को शर्फ हम कलामी अता फरमाया था उस दरख्त का एक पत्ता फुला साहब के पास है तो कितने लोग दौड़ दौड़ के जाएंगे वहाँ पर, और कितने लोग जाके, चाहे वो झूठी ही खबर क्यों ना हो, कितने लोग जाके उसे देखेंगे, आँखों से लगाएंगे और सर पे रखेंगे, चूमेंगे कि साहब ये वो दरख्त है, ये वो पत्ता है जिससे अल्लाह ने कलाम किया था, ये कहेंगे, और कितने लोग करेंगे, और करना भी चाहिए, अकीदत का तकाजा तो यही है, अल्लाह की ज़ात आली से मोहब्बत का तकाजा तो ये है, लेकिन मतलब अक़ल होना चाहिए, अब मुमकिन नहीं है उसका होना, इसलिए अक़ल भी होनी चाहिए, लेकिन अगर फ़र्ज करो हो और लोग इस पर करें, और चलो वो तो नहीं मिलता लेकिन गिलाफ काबा तो मिल जाता है लोगों को, और उसके पास किसी के पास गिलाफ काबा है तो गिलाफ काबा का धागा भी किसी के पास है तो हम इज्जत से उसको देखते हैं, इज्जत से हाथ में लेते हैं। लेकिन हजरत फरमाते थे गिलाफ काबा 1 साल काबे पे रहा है, मखलूक का बनाया हुआ है कपड़ा है,
लेकिन सोहबत रही है अल्लाह के घर की, इस सोहबत ने आपको, आपको इस सोहबत की वजह से इतनी इज्जत आपने उसको दी। और एक किसी को मिल जाए अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का बाल, मुंह मुबारक, मुंह बाल को कहते हैं मुंह मुबारक, और अगर वो सनद के एतबार से सही हो, हमारे लिए भी एहतराम वाजिब है, हमारे जिम्मे भी उसकी ज़ियारत और एहतराम वाजिब है, लाजिम है अगर मौका मिल जाए और दिख जाए। इस्तिग़ना बरतना हुजूर अलैहिस्सलाम से जफा है, बशर्ते कि वो सही हो, सही सनद के साथ महफूज हो। इसलिए कि महफूज होना मुमकिन है तमाम उलमा के नज़दीक, हुजूर के बालों का महफूज होना मुमकिन है। तो इसलिए अगर वो सब चीज़ें इज्जत की हैं, तो मौलाना ने यह फरमाया था कि एक बच्चा हाफिज़े कुरान बन गया है और उसके सीने में अल्लाह के कलाम, एक कलाम नहीं, वहाँ तो अल्लाह ने इतना कहा था इन्नी अनल्लाहु ला इलाहा इल्ला अना फअबुदनी वअकीम अस्सलाता लिज़िक्री इन्नस्साता आतियतुन ला रैब फीहा, अल्लाह ने इतनी तो फरमाया था, इतनी चंद बातें वो भी कुरान में आ गई है, और वो सब मिलाकर 6666 अल्लाह की बातों का हाफिज है, और इसने सीने महफूज कर लिया, और 3 बरस 4 बरस मुसलसल सुबह शाम फजर से पहले मगरिब के बाद इशा के बाद पढ़ पढ़ के सुनाता रहा, पढ़ता रहा, सुनता रहा। तो क्या ये बच्चा आपकी नज़र में काबिल एहतराम नहीं हुआ, ये इज्जत वाला नहीं हुआ आपकी नज़र में कि आप इसको अपने सीने से लगाएं, आप इसको इज्जत की नज़र से देखें, जो दिन रात अल्लाह के कुरान की 6500 आयतें पढ़ रहा है और उसके सीने में महफूज है। तो बात यह है कि अगर अखबार में आ जाए कि एक साहब रोटी बेल रहे थे, सेक रहे थे, तो उस पर मोहम्मद लिखा हुआ बन गया, वो रोटी देखने के लिए भीड़ लग गई, पल्लू ओढ़ के औरतों की सब खड़े हुए लाइन लगा के वो रोटी देख रहा। एक साहब ने बैगन काटा था तो उसके अंदर अल्लाह लिखा हुआ नज़र आया, बीज ऐसे जमे हुए थे कि अल्लाह की तरह दिखाई दिया। अब वो बैगन की ज़ियारत के लिए महल्ले वालों की लाइन लगी हुई, इनके घर में बैगन की ज़ियारत कर रहे हैं, क्यों? इस वास्ते कि उसकी बीजों की तरतीब से ऐसा समझ में आया कि अल्लाह जैसे लिखा हुआ। अब एक बार आसमान में अबर इधर उधर हुआ तो जाते जाते अबरों की तरतीब कुछ ऐसी बन गई कि आपको मोहम्मद लिखा हुआ दिखा या आपको अल्लाह लिखा हुआ दिखा। तो हकीकत में तो ये सब कुछ भी नहीं है ना, हकीकत में कुछ भी नहीं है, लेकिन अकीदत हमें उसके एहतराम पे मजबूर करती है। लेकिन जिसके सीने में हकीकत मौजूद है 6500 आयतों की, उसकी इज्जत पे क्यों नहीं हम, क्यों नहीं हम उसकी इज्जत करना चाहते? हमारे पास कोई वक्त नहीं है। आपका बेटा इंजीनियर हुआ, पूरा ख़ानदान इज्जत कर रहा है उसकी। आपका बेटा डॉक्टर बन गया, पूरे ख़ानदान की ज़ुबान पे है ये फलां साहब का बच्चा है, ये डॉक्टर बन गए हैं, ये डॉक्टर बन गए हैं, मेडिसिन बन गए हैं, लेकिन खुद बाप मेरा बेटा हाफिज है, बोलने से शर्मा रहा। क्या हमारे पास इज्जत रह गई कुरान की? क्या वक़्त है, अहमियत है हमारे सीनों में? इस कुरान की अहमियत को समझो, इस कुरान की वक़्त को समझो। अपने घर में एक ऐसी दौलत अल्लाह ताला ने अता फरमा दी है। सैयदना मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर अभी कुरान नहीं उतरा था, एक आयत भी नहीं उतरी थी। वही तो 40 बरस के बाद नाजिल हुई। और निकाह कब किया हुजूर अलैहिस्सलाम ने? 25 साल की उम्र में। अब भी 15 साल के बाद कुरान उतरने वाला था हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर, लेकिन खदीजतुल कुबरा ताहिरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की फहम को, फिरासत को सलाम हो कि उन्होंने कहा कि इस बंदे को अपना शोहर बना के मैं अपने घर में ले आती हूँ, इसलिए कि इस पर शायद अल्लाह का कोई ख़ास करम होने वाला है। जिसने तय कर लिया था कि अब निकाह नहीं करना है, 3 शोहरों से बेवा हो गई थी, तय कर लिया था कि अब शादी नहीं करना है मुझे, उसने क्यों किया इरादा शादी का? उसके पास दौलत की कमी, बहुत मालदार आदमी था इसी वजह से, बड़े ताजिर थे इस वजह से, बादशाह थे इस वजह से, शहजादे थे इस वजह से, क्या चीज़ नज़र आई थी हज़रत खदीजतुल कुबरा को उसके अंदर, क्या चीज़ दिखाई दी? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उनका माल लेकर तिजारत के लिए गए थे, मुल्क शाम तक जाकर तिजारत करके आए थे,
बहरीन गए थे, मुख्तलिफ जगहों पर गए थे, और हज़रत खदीजा ने चूँकि ढेर सारा माल एक नए ताजिर को दिया था जिनके साथ पहले कारोबार उन्होंने नहीं किया था, इसलिए अपने ग़ुलाम मैसरा को भी साथ में कर दिया था। कहा तुम भी साथ में जाओ, ये माल की निगरानी के लिए भी ज़रूरत है, उनको मदद करने के लिए भी ज़रूरत है। अब मेरा इतना सारा माल वो ले जाएंगे, बेचेंगे, फिर दूसरा माल ज़रूरत का लेके आएंगे। तो एक खादिम को साथ में कर दिया था अपने ग़ुलाम को। ये मैसरा अल्लाह की तरफ से साथ कराए गए थे, ये मक्के से साथ थे हमारे नबी की जवानी में, 25 साल की उम्र में मक्के से साथ में थे। वापस मक्का आने तक सफ़र में, हज़र में, दिन में, रात में, हर हाल में आपके साथ थे। और जब वो वापस आए हैं, एक मंजिल पहले से इत्तला हो गई थी कि काफिला आ रहा है ताजिरों का, एक मंजिल पहले ही खबर आ जाती थी, खबर आ गई थी मक्के में। और हज़रत खदीजा को इंतज़ार था कि मैंने जो ढेर सारा माल देकर भेजा है मुजारबत पर तिजारत के वास्ते, इस तिजारत का बड़ा नफ़ा होने की खबरें भी थी, तो अब मेरा माल बहुत नफ़े के साथ वापस आ रहा है। तो बेचैनी सब किसी को होती है, तो इस काफिले के आने के लिए इस्तकबाल एक शरीफ औरत होने की वजह से घर में थी, घर ही में से इस्तकबाल किया। उन्होंने देखा कि दोपहर का वक्त है और धूप में ये काफिला आ रहा है, सारे लोग तपती धूप में सफ़र मुकम्मल कर रहे हैं, उन सब में एक अल्लाह का बंदा है जिस पर अब्र मेहरबान है और वो साया किए हुए है उसके ऊपर। कोई बात है, अब ये मैसरा घर में आए, ये थकते नहीं थे, मुसलसल बोलते थे, मुसलसल बोलते थे। तबकात इब्ने साद में है, सीरत की दूसरी किताबों में है, इतना बोलते थे, इतना बोलते थे कि कहते हैं कि बसा औकात वो बोलते बोलते थक जाते थे, लेकिन उनके बोलने का सिलसिला ख़त्म नहीं होता था। हज़रत खदीजा को क्या बोलते थे, ये अल्लाह का बंदा अजीब है, इस अल्लाह के बंदे के साथ ये देखा मैं, इस अल्लाह के बंदे के साथ ये देखा, मुझे ये नज़र आया, मुझे ये नज़र आया। इन ये कहीं रुकते तो दरख इनके सामने झुक जाते, ये कहीं धूप आ जाती तो कभी ऐसा नहीं हुआ कि इनको साहिबान करना पड़ा, साहिबान इनके साथ ही चलता रहता। ये कहीं चले जाएं, कभी ये धूप में नहीं गए, हमेशा साये के अंदर चलते रहे, गैब से अबर इनको साया करता रहता था। और इनका ये था, लोगों से मिले तो लोगों ने ये कहा, अबू हुरैरा के पास गए उन्होंने ये कहा, वहाँ गए उन्होंने ये कहा, ये कहा, नस्तूरा से मुलाकात हुई थी उसका जिक्र किया, इसका जिक्र किया। तो इतने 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 इतनी बातें सुनाई, हज़रत खदीजा सुनती रहीं, समझती रहीं, सुनती रहीं, समझती रहीं। उनके एक भाई वो ईसाइत के आलिम थे, तो उनके पास भी कुछ बातें आसमानी तालीमात की मौजूद थी, वो जानती थी। और हज़रत खदीजा ने अपने मन में ये बात तय कर ली कि ये छोटा मोटा आदमी नहीं है, ये कमालात किसी मामूली आदमी के नहीं हैं, ये किसी गैर मामूली हस्ती के कमालात हैं, ये ऐसी चीज़ें आम तौर से होती नहीं। बेशक शरीफ लोगों में बहुत अच्छी खूबियां होती हैं, अच्छी अच्छी बातें होती हैं, लेकिन ये उन सब से हटके है, ये निराले कमालात हैं जो आम आदमियों में हो नहीं सकते, चाहे कितने ही शरीफ। वो ख़ुद एक शरीफ ख़ानदान से ताल्लुक़ रखती थी, वो ख़ुद बहुत मुअज़्ज़ज़ खातून थी, लेकिन उनका ये सबका कमाल नहीं है, ये ख़ास किसी के साथ होता है, ख़ास ख़ास लोग। अब हज़रत खदीजा ने तय कर लिया कि ये आगे चल के और बहुत कुछ होने वाला है, ये तो अभी तक के किस्से हैं, लेकिन आगे कुछ बहुत होगा, कोई दौलत इनको मिलेगी आसमान से, और अल्लाह इनके ऊपर कोई अपनी प्यार का, अपनी मोहब्बत का ज़ुहूर फरमाएगा। ये बंदा ख़ास बंदा है, लिहाजा मैं बेवा तो हूँ ही, क्यों ना ऐसा करूँ कि ज़्यादा सोचे समझे बग़ैर इस शरफ़ को पहले घर में लाओ, इस दौलत को घर में ले आओ अपने, ताकि इसको जो कुछ मिले वो खदीजा के घर में आए, इसलिए उसको अपने घर में ले गया। अब हज़रत हुज़ूर अलैहिस्सलाम ने निकाह कर लिया, अब उनके घर में रहने लगे, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वहीं पर रहने लगे। और पहली वही आई तो हुज़ूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम उन्हीं के घर गए सबसे पहले,
और फरमाया जम मिलूनी और सैयदा खदीजा नहीं चादर उड़ाई और सैयदा खदीजा नहीं ने आपको तसल्ली दी और सैयदा खदीजा ही ने आपसे कहा क्या बात पेश आ गई मेरे प्यारे। हुजूर अलैहिस्सलाम ने सारी बात सुनाई, अपने चचाजाद भाई वरका के पास वही लेके गईं और वहाँ पर जब उन्होंने डिक्लेयर कर दिया कि ये वही नामूस है जो मूसा के पास आया करता था, अब आपके पास आया है, यानी वो जिब्राइल हैं और वही लाए हैं। अब हज़रत खदीजा को इत्मीनान हो गया कि ओहो अल्लाह अकबर, नबूवत मेरे घर में आ गई, नबूवत मेरे घर में आ गई। तो वो कुरान करीम के आने से 15 बरस पहले उन्होंने उस हस्ती की इज्जत मोहब्बत और उनके साथ वालेहाना ताल्लुक और इंतहाई फिदाकाराना खिदमतें उनकी करती रहीं कि इस पर अल्लाह का कुछ कलाम उतरेगा, कोई नेमत मिलेगी इसको। आपके बच्चे के सीने में तो पूरा कुरान उतर गया है, पूरा कुरान का हाफिज बन गया है। आपके घर में ये दौलत मामूली दौलत आई है? आप जब हाफिज को अपने घर में लेकर जा रहे हैं कि साहब इसने आखिरी सबक भी सुना दिया है, अब ये मुकम्मल हाफिज हो गया है, ये कोई घर के अंदर सिर्फ अपने बच्चे को लेकर जा रहे हैं? आप क्या सिर्फ घर के अंदर एक आदम के बेटे को लेकर जा रहे हैं? आप अपने घर के अंदर नबूवत की अमानत को लेके जा रहे हैं, आप अपने घर के अंदर अल्लाह के कलाम की अमानत को लेके जा रहे हैं। कुरान का एक एक हरफ हिफाजत करना इसकी जिम्मेदारी, इसको इज्जत नहीं देंगे। हर दुनिया की चीज नजर में अहम हो गई, वीजा लग गया तो मुबारकबादी, कनाडा जा रहा है तो वो क्या कहने, अमेरिका का बन गया तो और क्या कहने, फलां का वीज़ा फलां वीज़ा ये वो, हर चीज़ की दावतें हो रही, हर चीज़ की मुबारकबादियाँ हो रही, हर चीज़ की गुलपोशियाँ हो रही, हर चीज़ के अंदर ले जा के तमगे तोहफे पेश किए जा रहे हैं। सब फना होने वाली नेमतें हैं, लेकिन जो नेमत बाकी रहने वाली आपको बख्शने वाली नेमत है, उस नेमत के लिए आपके घर में कोई खुशी और जश्न नहीं हुआ, कोई मसर्रत का इजहार नहीं हुआ कि बख्शने वाली नेमत। हम तो फ़ोन किया कि बच्चे चलो ख़त्म कुरान है, किसी के बाप आए हैं, किसी के आए भी नहीं, समझे नहीं, इस वास्ते कि हाँ जाओ बेटा ख़त्म करा लो। उसके दिल में क्या अहमियत है इसकी, उसके दिल में क्या इज्जत है इसकी कि जिसकी वजह से वो आके इस महफिल में शरीक रहता, जिस महफिल में आज उसके बच्चे को अल्लाह अपना मुबारक नामों में से एक नाम अल हाफिज़ अता करने वाला, एक नाम उसको देने वाला अल्लाह ताला, इस मजलिस में आने के लिए उनको क्या खुशी है। बहुत से लोगों को तो पता भी नहीं है कि ये क्या शरफ़ है, ये क्या इज्जत, बहुत बड़ी इज्जत है। अल्लाह कहेगा क़यामत में हाफिज आओ, अल्लाह पाक बुलाएंगे और क़ुरान उसके साथ उसके गले में लटक गया, और क़ुरान करीम कहेगा कि अल्लाह इसकी इज्जत अफजाई फरमाइए, इसने मेरी इज्जत की है, आप इसकी इज्जत कीजिए। तो अल्लाह रब्बुल इज्जत फरमाएंगे कि भाई इसको लाओ, एक ताज पहना दो, बाज़ रिवायतों में ताज पहले है, बाज़ रिवायतों में हुल्ला पहले, इसको जन्नत से एक ताज लाकर पहना दो। अब ताज वाज तो हम समझते नहीं, ताज टोपी को कहते हैं, लेकिन जो बादशाह लोग बड़े हीरे जवाहरात से जड़ी हुई कीमती पहनते थे, ऐसा ताज जन्नत का कैसा होगा, जन्नत का ताज कितना कीमती होगा। तो अल्लाह फरमाए जन्नत का ताज लाओ, तो एक ताज लाया जाएगा जिसका नाम तय है कि तज का नाम है ताजुल करामा, इज्जत की टोपी लाई जाएगी और इज्जत की टोपी पहनाई जाएगी। आज हम कितनी टोपियां पहन लोगे भाई, आज हमारा खत्म कुरान है, 100 रुपए की, 200 रुपए की, 300 की, 500 की, कितनी पहनो, साफा बांधोगे, पगड़ी बांधोगे, कितना कीमती बांध सको, कुछ भी नहीं, ना हम कर सकते हैं ना आप कर सकते। लेकिन ये असल मजलिस जो आज हो रही है, कल हशर में होगी, क़यामत में होगी, जब पूरी दुनिया होगी और अल्लाह अपने हाफिज़ों को बुलाएगा, जब अम्बिया भी स्टेज पे होंगे, जब इमामुल अम्बिया भी सामने होंगे, तब ये महफिल होगी और इस महफिल में हाफिज़ को ताजुल करामत पहनाया जाएगा। कुरान कहेगा ज़िदनी या रब, ज़िद हो या रब, परवरदिगार और थोड़ा बढ़ाए, और कुछ और अता फरमाइए, कुछ और। अल्लाह फरमाएंगे कि लाओ जन्नत का जोड़ा लाओ, तो जन्नत का जोड़ा लाया जाएगा।
हुल्लतुल करामत, वो पहना दिया जाएगा। अल्लाह रब्बुल इज्जत से कुरान अर्ज करेगा, पाक परवरदिगार और कुछ एजाज अता फरमा दीजिए। अल्लाह ताला फरमाएंगे, मेरे बंदे तूने कुरान सीखा, पढ़ा, महफूज किया और उसके हक अदा किया और उसकी इज्जत की, आज मैं तुझे इस बात का हक देता हूँ कि तू अपने ख़ानदान के ऐसे 10 अफराद को जो अपनी बदअमलियों से जहन्नम के हकदार बन गए हों मुझे नाम पेश कर दे, मैं उसको तेरे एजाज में तेरी इज्जत के लिए जहन्नम से नजात दे के जन्नत में भेज दूँ। अल्लाह 10 आदमियों के नाम लाओ, लिस्ट लाओ 10 आदमियों, तुम्हारे एजाज देना है। अब कुरान कह रहा है, मेरा कलाम कह रहा है कि इसको इज्जत दीजिए, तो मैं उसकी सिफारिश रद्द नहीं करूँगा। इज्जत दे रहे हैं, अल्लाह पाक इज्जत देंगे। अब वो सोचिए कि जब नाम देगा, खुदा ना खास्ता उसका बाप जहन्नम में जा रहा होगा, उसकी माँ जहन्नम में जा रही होगी, तो लिस्ट में पहले अब्बा अम्मा का नाम लिखेगा कि किसी और का लिखेगा? वो सबसे पहले जो नाम पेश करेगा अपने वालिदैन का करेगा। तो गोया हम अपनी मग़फ़िरत का सामान कि हम अपने आमाल से नहीं जा सकेंगे, तो हमारा हाफिज़ कुरान बच्चा जिसने कुरान की इज्जत का हक अदा किया होगा वह हमें जहन्नम से निकालेगा और बचने का सबब होगा। और ख़ानदान के कितने लोग इस शरफ पर, इस इज्जत पर हमें कितनी खुशी होनी चाहिए, लेकिन हमें कोई ख़ास ऐसी खुशी इस मौके के ऊपर आम तौर से नहीं होती। बस वो मदरसे वाले ये करते हैं कि एक जलसा रखते हैं, अभी तो लॉकडाउन वगैरह है, नहीं तो हर मदरसे में एक अच्छा खासा बड़ा सा जलसा किया जाता है, एक बड़ी सी दावत की जाती है और कहते हैं भाई कोई करे ना करे हम ही लोग कुछ इकराम कर दो इन लोगों का, तो उनका इकराम कर देते हैं, उनकी इज्जत का सामान कर देते हैं और दिल खुश हो जाएं और उनके दिल में आए कि मैंने कोई छोटी दौलत नहीं पाई है, मैं इतनी बड़ी दौलत पाई है मैंने, इतना बड़ा मेरे लिए प्रोग्राम किया गया, इतना सारा जलसा सजाया गया, ऐसे ऐसे बड़े अकाबिर बुलाए गए और उन्हें बिठाया गया और उनके हाथों से दस्तार बंदी की गई, तो मैं कोई छोटा मोटा छोटी मोटी दौलत नहीं हासिल किया हूँ, आज मैं बहुत बड़ी डिग्री लाया हूँ, इससे बड़ी कोई डिग्री नहीं। हाफिज़ कुरान से बड़ी कौन सी डिग्री हो सकती है, उससे बड़ी कोई किताब नहीं, उससे बड़ी कोई डिग्री नहीं, इस सबसे बड़ी सनद लेने के लिए आया है, सबसे बड़ी सनद। तो उनको एहसास हो और वह एहसास कमतरी में मुब्तला ना हो। अपने बारे में समाज ने जो उनको नज़र से गिरा दिया है, समाज ने जो हफाज को कुर्रा को साइड में कर दिया है, नमाज तो उनके पीछे पढ़ते हैं लेकिन ख्याल उनका कुछ नहीं रखती, सिर्फ नमाज पढ़ने के लिए उनके पीछे है, भाई हमारे इमाम साहब है, हमारे इमाम साहब है, नमाज पढ़ते हैं। अरे अल्लाह की बारगाह में अपना नुमाइंदगी करने के लिए जिसको कायद बना के अल्लाह के सामने पेश किया है उसका कुछ ख्याल लिहाज भी तो करो, उसकी अपनी दुख दर्द की का ख्याल भी तो करो, उसकी परेशानियों का ख्याल भी तो करो। वो सब नहीं, सिर्फ इमाम बनाएंगे बस, खत्म। इमाम बनाएंगे, उससे ज़्यादा कुछ करने के लिए हम तैयार नहीं। कभी कोई नहीं पूछा मुतवल्ली साहब से कि मुतवल्ली साहब हमारे इमाम साहब 5 वक्त घर से आते हैं और पाबंदी से हमें नमाज पढ़ाते हैं, क्या दे रहे हैं आप उनको? कभी पूछा? कोई मुसल्ली पूछता है, मुसल्ली को इससे क्या मतलब है कि इमाम साहब को कमेटी क्या दे रही क्या नहीं दे रही, उससे उसको क्या मतलब है? मौज़िन साहब को क्या दे रही? हाफिज़ कुरान का कितना कितनी तनकीस और तौहीन हो रही है, तो क्या मतलब है उसका? आज हम लोगों ने गिराया गिराया, इतना गिराया कि फिर गैरों की नज़र में भी हाफिज़ की वक़्त नहीं रहेगी। नतीजा यह हुआ कि जब हुकूमत तेलंगाना ने फैसले किए थे कि हम आइम्मा को कुछ नजराने देंगे, तो क्या तय किए थे, तो हुकूमत आइम्मा किराम के लिए 6,000-8,000, और इसी हुकूमत ने जो पुजारियों के लिए नजराने तय किए थे वो कितने थे? वो 50,000 के नजराने तय किए थे। तो आप सोचिए कि उन लोगों ने स्केल क्या लिया, जो खुद मुसलमानों की नज़र में जितना मकाम है उसी हिसाब से हम दे देंगे। जब खुद मुसलमान नहीं देते तो हम क्यों दें? मुसलमान खुद इतना ही इमाम को इससे ज़्यादा का हकदार ही नहीं समझते। जब वो लोग ही नहीं समझते तो वो तो इतने से देने से भी खुश हो जाएंगे। और उस पर कमाल ये कि हुकूमत ने जब देने की बात कही तो मुतवल्ली साहब ने, सदर साहब ने दस्तबरदारी अख्तियार कर ली।
अरे अक्लमंद, जो आप पहले से दे रहे थे ज़्यादा नहीं दे रहे थे, शायद आपकी मजबूरी थी होगी, तो उधर से कुछ गवर्नमेंट भी दे रही थी, तो आप खुशी खुशी कहते हैं कि हाफिज़ साहब वो भी ले लीजिए और हम जो दे रहे हैं ये भी नहीं बंद करेंगे हम। नहीं, कई मुतवल्लियों ने अपना बंद कर दिया, वहाँ से मिल रहा ना, आप क्या ज़रूरत है। तो यूँ समझते हैं कि हाफिज़ जो है वो आसमानों पर जीता है, ज़मीन पर नहीं रहता, वो ये समझते हैं। लेकिन कोई बात नहीं, आप ना करें, ये हाफिज़ की महरूमी नहीं है। और हाफिज़ों को समझना भी नहीं चाहिए कि ये हमारी महरूमी है। हमने ये कुरान ये चार कौड़ियों के लिए कमाने के लिए नहीं पढ़ा है, हमने ये कुरान आखिरत कमाने के लिए पढ़ा है। वलल आखिरत खैरुल्लक मिन अल्ऊला। आप भी दिल छोटा ना करें, आप भी एहसास कमतरी में मुबतला ना है। और आप सब आवाम से हम कहते हैं, आप भी मत करो उनकी फ़िक्र, लेकिन इंशाअल्लाह हलब बखुदा खुदा कुरान का रब हाफिज़ कुरान को न कभी भूखा रखा है न कभी भूखा रखेगा। ये अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का मामला है। हाँ, हाफिज़ खुद कुरान की तौहीन करे तो हम उसकी ज़मानत नहीं लेते, लेकिन अगर वो कुरान की तौहीन नहीं कर रहा है तो न कभी भूखा रहा है न कभी क़यामत तक रहेगा। ये तो अल्लाह की शान के ख़िलाफ़ है कि कोई उसकी किताब की हिफाजत कर रहा हो और वो उसे भूखा रखे। ये अल्लाह की शान के ख़िलाफ़ है। हमारे एतमाद की कमी है, हमारे तवक्कुल की कमी है, हमारे ज़माने के अंदर बना दिए गए एक माहौल की वजह से अपनी नज़रों में हमने अपने आप को गिरा लिया है, अपने को हकीर समझ लिया है अपनी नज़रों में, क्योंकि ज़माने ने ऐसा माहौल बना के रखा हुआ है। तो इसलिए हाफिज़ो, कभी अपने को छोटा ना समझो। गुरूर नहीं, फ़ख्र नहीं, लेकिन अपनी दौलत का एहसास ज़रूर होना चाहिए कि दौलत हमारे पास क्या है। हमारे पास बहुत बड़ी दौलत है। इतनी बड़ी दौलत आज तक दुनिया में किसी कॉलेज से किसी को नहीं मिली, किसी यूनिवर्सिटी से किसी को ये एजाज़ नहीं मिला। जो हाफिज़ कुरान को हाफिज़ होने का एजाज़ मिला, किसी को नहीं मिला। और जितने लोग दुनिया में जितनी डिग्रियाँ ले रहे हैं और जितने तमग़े ले रहे हैं, वो तमग़े और वो डिग्रियाँ और जो वर्ल्ड प्राइज़ है और पूरी दुनिया के जो बड़े बड़े तमग़े हैं, वो जो दुनिया में लोगों को दिए जा रहे हैं, लिए जा रहे हैं, आलमी इज्जतें आलमी शोहरतें कहा जाता है उसको, उनमें से किसी को भी अल्लाह ताला सरे महशर नबियों के सामने, वलियों के सामने, फरिश्तों के सामने अब एज़ाज़ करने के लिए नहीं बुलाने वाले हैं। सिर्फ़ आपको बुलाने वाले अल्लाह ताला। इसलिए अपने मर्तबे को पहचानो, अपनी इज्जत को पहचानो, अपने मकाम को पहचानो। और जब ये बात है तो फिर हाफिज़ की ज़िम्मेदारी गैर हाफिज़ की ज़िम्मेदारी से बढ़ जाती है। अब हाफिज़ को कोई ऐसा काम नहीं करना चाहिए जो हाफिज़ कुरान की इज्जत के ख़िलाफ़ हो। और लोग उंगली उठाएं, लोग कहें अरे फलां साहब का बच्चा हाफिज़ है, ये काम कर रहा है, फलां का बच्चा हाफिज़ है, ये वहाँ पकड़े गया, इनके साथ बैठ रहा है, ऐसे लोगों में उठ रहा है, ऐसी महफिलों में रह रहा है, हाफिज़ है, लोग कहें हाफिज़ है हाफिज़ है। एक वक्त आया था कि लोगों की ज़ुबानों पर ये आ गया था, फलां डिस्को हाफिज़ है। क्यों? इस वास्ते कि उसने ख़ुद कुरान की इज्जत नहीं की, उसने ख़ुद कुरान की तौहीन की। फिर जो ख़ुद कुरान की तौहीन करेगा, उसकी तौहीन अल्लाह जितनी करे कम है। मखलूक तो करेगी ही, अल्लाह भी उसकी तौहीन करेगा जो अल्लाह की किताब की तौहीन करेगा। अल्लाह उसको कहीं का नहीं रखेगा। अल्लाह ना अपने नबी की तौहीन करने वालों को बख्शता है, ना अपने कुरान की तौहीन करने वालों को बख्शता है। इसलिए हाफिज़ों पर मामूली ज़िम्मेदारी नहीं है। वह तकवा को इख्तियार करें, वह परहेज़गारी के साथ रहें, उनकी नमाज कभी फौत नहीं होनी चाहिए, उनकी वज़ाक़त अपने नबी के हुलिये से बिगड़ कर दूसरी नहीं बन जानी चाहिए। उन्हें कुरान करीम को पढ़ते रहना चाहिए, उन्हें कुरान समझना चाहिए। अल्लाह तौफीक दे तो पूरा आलिम दीन बनना चाहिए, और उसके बाद कुरान का सच्चा वारिस बनकर इस पूरी कायनात में अल्लाह की किताब की रोशनी फैलाते रहना चाहिए, ता वक्ते के मौत आ जाए। ये ज़िम्मेदारी को महसूस करना चाहिए। ये नहीं है कि अगर आप कुरान हिफ्ज़ कर लिए, हाफिज़ बन गए, बस नाम हो गया, और आपने कुरान का हक़ नहीं अदा किया, तो अल्लाह ताला क़यामत में बुलाएंगे
और ये जो कुरान सिफारिश कर रहा था यही कुरान शिकायत करेगा अल्लाह के साथ, और न सिर्फ कुरान करेगा नबी भी करेगा। قال الرسول يا رب ان قوم اتخذوا هذا القران مهجورا, رسول کہیں گے اے پروردگار یہ میری قوم نے قرآن کو چھوڑ دیا تھا, علیحدہ کر دیا تھا قرآن کو اپنے آپ سے, تو اگر ہم بہت بڑے مجرم ہوں گے, بہت پچھتائیں گے, بڑی ذلتیں قیامت کے دن ہوں گی۔ حدیث پاک میں ہے کہ چہرے پہ گوشت نہیں ہوگا جس نے جان بوجھ کر قرآن بھلا دیا ہو, ایسے آئے گا قیامت کے دن۔ بڑی ذلتیں ہیں, جیسے عزتیں میں نے بتائیں ایسی ذلتیں بھی ہیں اگر قرآن کی تنقیص توہین خود حافظ قرآن نے اگر کی۔ اس لیے جن کے سینوں میں قرآن ہے, چاہے وہ پرانے حافظ ہوں, چاہے اب بننے جا رہے ہوں اور جو آئندہ بننے والے ہیں, سب کے سب کو جہاں اس کے شرف کو ماننا چاہیے وہیں اس کی توہین کرنے کی ذلتوں کو بھی اچھی طرح ذہن میں رکھنا چاہیے۔ اللہ اس دنیا میں بھی حالات کے حوالے کر دے گا اور اللہ تعالیٰ آخرت میں بھی سخت ذلت و رسوائی کا سامنا کرنے پر مجبور ہوں گے۔ کیوں؟ اس واسطے کہ ہم نے اس کی کتاب کی توہین کی۔ تو بس یہ چند باتیں ہیں جو اس مناسبت سے میں نے عرض کی اور سب کے کام کی, اس لیے کہ طلبہ کا ختم قرآن بھی ہے, تو میں نے آپ لوگوں کے سامنے یہ باتیں اس لیے کہی دیں۔ ایک اور بات میں آپ سے کہنا چاہ رہا تھا, وہ بات بس وہ دوسری آیت سے متعلق ہے, اسے میں مختصراً کہوں گا تھی, اور وہ یہ ہے اپنی اولاد کی تربیت کرو۔ اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں اپنے آپ کو اور اپنے گھر والوں کو جہنم کے عذاب سے بچاؤ, دوزخ کی آگ سے بچاؤ, سخت ہے اور اس پر فرشتے بھی کوئی رحم کرنے والے نہیں, نہایت غضبناک قسم کے فرشتے مقرر کیے گئے ہیں۔ علیہا 19 فرشتے اللہ نے مقرر فرما رکھے ہیں, سخت گیر تند خو غلاظ شداد, اللہ نے ان کی صفت بیان فرمائی۔ بلکہ ابن کثیر میں ایک روایت ہے کہ خلقت من غضب الرب, وہ فرشتے مقرر ہیں جو اللہ کے غصے سے پیدا کیے گئے, جن کا خمیر خدا کا غضب ہے اس سے پیدا ہوئے ہیں, وہ مقرر کیے گئے ہیں وہاں پر, ان کو کس پہ رحم آئے گا اور وہ کس کے ساتھ رعایت کریں گے, ان کا کسی سے رشتہ نہیں ہے, ساجھا نہیں ہے۔ وہ فرشتوں کی نگرانی میں جہنم میں ڈالا جائے گا۔ بچاؤ اپنے اولاد کو, گھر والوں کو اس آگ سے بچاؤ, اس آگ سے بچاؤ۔ یہ آگ پانی سے نہیں ٹھنڈی ہوتی, یہ آگ فائر انجن سے نہیں بجھتی, اس آگ سے بچانے کا ایک ہی طریقہ ہے کہ اس میں جانے نہ دیا جائے, اس میں جانے نہ دیا جائے, ایک طریقہ ہے بس۔ اور وہ جانے نہ دینے کا طریقہ کیا ہے؟ اپنے بچوں کے عقیدے درست کرو, اپنے بچوں اور گھر والوں کے ایمان صحیح کرو۔ آج ایمانیات کا تک پتہ نہیں, ہماری گھر والی, ہمارے بچے جوان ہو رہے ہیں, ابھی تک اس کو پتہ نہیں ہے کہ ایک مومن کے عقیدے کیا ہونے چاہیے, اس کو اس کا پتہ نہیں۔ بنیادی طور پر چونکہ مجموعی ایمان لائے ہوئے ہیں کہ صاحب ہم مومن ہیں اور ہم وہی سب باتیں مانتے ہیں جو ماننا چاہیے, جیسے کہ وَقَبِلْتُ جَمِيعَ أَحْكَامِهِ کے تحت مومن ہیں, یعنی آمَنْتُ بِاللَّهِ كَمَا هُوَ بِأَسْمَائِهِ وَصِفَاتِهِ وَقَبِلْتُ جَمِيعَ أَحْكَامِهِ, بس اس کے تحت مسلمان ہیں۔ اور افسوس کی بات یہ ہے کہ بہت سی ماؤں کو, ہمارے بچوں کی ماؤں کو کما ہوا بھی اسمائی و صفاتی ہی بھی نہیں معلوم کہ کیا چیز ہے, وہ بھی نہیں معلوم اتنا, یعنی اس کا ترجمہ بھی نہیں معلوم کہ اتنے کو تو مان لے کم سے کم, تو اس کا ترجمہ تک نہیں معلوم۔ اب وَقَبِلْتُ جَمِيعَ أَحْكَامِهِ, چاہے جمیع احکام پہ عمل نہ کر رہی ہو لیکن کم سے کم یہ تو کہتی ہو کہ میں سارے احکام مانتی ہوں, اتنا تو کہتی ہو بھائی۔ عمل الگ چیز ہے, ایمان کے واسطے ماننا تو ضروری ہے نا, یہ تک ماننے مانتی ہے نہیں مانتی ہیں پتہ نہیں, ہمیں پتہ نہیں ہے کہ یہ بھی مانتی ہے کہ نہیں مانتی ہے۔ بلکہ زبانوں سے جہالت کی وجہ سے بسا اوقات غصے میں ایسی باتیں بولتی ہیں جس سے پتہ چلتا ہے کہ نہیں مانتی, ایسی باتیں بولتی, صاف سے کہہ دیں گے میں نہیں مانتی یہ سب باتیں, میں نہیں مانتی یہ سب کیا ہے, ارے بھائی یہ اللہ رسول کا حکم ہے, میں نہیں مانتی بس,
अब क्या बचता है बोलिए, इनकार सरीह के बाद क्या बचता है? कम से कम उसे ये इतनी तमीज होती कि वो ये कहती कि भाई ठीक है, मैं मानती हूँ कि अल्लाह रसूल के अहकामात हैं, लेकिन मेरा जी नहीं चाह रहा अमल करने, मैं नहीं करूँगी इसके ऊपर अमल, मैं नहीं कर पा रही हूँ, कुछ तो कह सकती। मानती नहीं, मैं नहीं मानती बोलना आसान है आज की औरत के वास्ते, जब उसके सामने दीन लाया जा रहा हो, जब उसके सामने अहकाम लाए जा रहे हो। और ये औरतें तो क्या, बहुत से मर्द भी कहते हैं, बहुत से मर्द भी कहते हैं कि हम नहीं मानते। अरे भाई ना करो अलग बात है, लेकिन मानो तो सही, मानने में आपकी क्या मुसीबत आ रही है? ना मानने से तो हमेशा के लिए जहन्नम में चले जाएंगे, ना मानने की बात क्यों कर रहे हो? यानी ना मानना क्या है? ऐसे किसी का निकाह मस्जिद में, एक दफ़े हम नमाज मस्जिद में निकाह से शरीक होके निकल रहे थे, एक साहब बहुत शेरवानी वरवानी पहन के करके बहुत से थे, वो भी निकल रहे थे, बड़े मियाँ थे, ज़यीफ़ आदमी थे, तो वो मस्जिद में अपने जूते पहनते हुए ये कह रहे थे कि ये क्या निकाह है, ये कैसी शादी है, मैं नहीं मानता ये सब बातों को, ये कहते हुए निकल रहे थे। यानी उनको सुन्नत वाला तरीका नहीं मानना है, अरे सुन्नत वाले तरीके पे नहीं चल रहे तो कोई बात नहीं, लेकिन नहीं मानने की बात कैसे जबान से कह रहे हो, जबान से ये बात कैसे कह रहे हो कि मैं नहीं मानता? जब नहीं मानता कहेंगे तो हुजूर अलैहिस्सलाम ने फरमाया वमन आसा फकत अनकरा, ये इनकार जबान से बाकायदा कर रहे हैं बहुत से लोग, इनकार शरीयत का, इनकार दीन का, इनकार। अब चलो हम भी कोई फतवा नहीं देते, हम तावील करते हैं, तो शायद वो बेचारे के समझ में नहीं आया होगा कि ये दीन है, उसे समझ में नहीं आया होगा कि ये कुरान हदीस है, इसलिए बोल दिया होगा, कुरान हदीस समझ के नहीं बोला होगा, तो हम तो खैर कुछ तावील कर लें, इसलिए कि तकफीर करना कोई अच्छी पसंदीदा चीज़ तो नहीं, लेकिन फुकहा से पूछो, ये बात से कुफ्र होता है, ये बात से कुफ्र होता है, ये बात से कुफ्र होता है, वो तो कुफ्र की तायीन है। माला बुद्ध मिनहु में एक है, बाबो कलेमातिल कुफ्र, कलेमाते कुफ्र को एक फकीह ने किताब में क्यों लिखा? इसलिए लिखा, मालूम रहना चाहिए कि ये जुमला बोल देंगे तो काफिर हो जाएंगे, कुरान के बारे में ये कहेंगे तो काफिर हो जाएंगे, नबी के बारे में ये कहेंगे तो काफिर हो जाएंगे, ये मालूम तो रहना चाहिए ताकि काफिर तो ना बने, कम से कम नेकोकार ना बने। तो अकायद की तालीम, ईमानियात का मुजाकिरा, अल्लाह के मारिफत, नबी की अजमत और उसके उनके हुकूक का तस्किरा कि नबी के हम पे क्या क्या हुकूक है, ये घर में करो और इसके लिए मकातिब भी कायम करो, ताकि उलमा हुफाज मकातिब कायम करें, ताकि घर वाले नहीं कर रहे हों तो कम से कम हम नायब नबी होने की हैसियत से इसका कुछ हिस्सा तो अदा कर दें, अपना हक तो अदा कर दें, हमारी जिम्मेदारी तो है। घर वाले बच्चों को मुलहिद बना रहे हैं, जिंदीक बना रहे हैं, तो खैर घर वाले तो जवाब देंगे ही, महल्ले के पेश इमाम साहब भी तो जवाब देंगे, तो इसलिए मकातिब का क़याम कीजिए, मुनज़्ज़म मकातिब, हमारे 2000 के वास्ते नहीं, मिले न मिले, लेकिन मेरे ज़रिए से महल्ले के 10, 20, 25, 50 बच्चे जहन्नम की आग से बच जाए। कु अनफुसकुम व अहलीकुम नारा, अपने अहल में अपने ख़ानदान वाले दाखिल हैं, अपने अहल में अपने तहत काम करने वाले दाखिल हैं, अपने अहल में अपने अड़ोस पड़ोस जिनसे हमारे साझे हैं, मोहब्बत हैं, रिश्तेदारियाँ हैं, ये सब दाखिल, आप इनकी फ़िक्र कीजिए। इसलिए ये बात की बार बार तवज्जो दिलाई जा रही है, बिलखसूस आने वाले दिनों के लिए अभी से मुसलमानों को बहुत सख्त तैयारी करने की ज़रूरत है, इसलिए कि आने वाले दिनों में किसी एक स्टेट में नहीं बल्कि पूरे हिंदुस्तान में एक नया निज़ाम तालीम आ रहा है, पूरे हिंदुस्तान में आ रहा है, आने की पूरी तैयारियां हैं, हो चुकी हैं, और वो सब कुछ पास है, मंजूर है, कानून बन चुका है, नाप नफाज की तैयारियां हो रही हैं, सिलेबस प्रिंट हो रहा है, सब हो रहा है, उसे हो सकता है कि इस साल को तो ऐसे ही ज़ाया कर दिया है, और वो चाह भी रहे यही रहे होंगे कि ये साल इसी तरीके से निकल जाए और नया तालीमी साल नए इंतज़ाम के साथ और नए निसाब के साथ और नए निज़ाम, मुजवजा निज़ाम के साथ वो शुरू किया जाए, शुरू किया जा सके।
तो इसकी तैयारियां मुकम्मल हैं। गालिब गुमान ये है कि इस आने वाले तालीमी साल से उस निज़ाम को नाफिस कर दिया जाएगा, या हो सकता है आगे पीछे हो जाए तो एक आध साल और लगेगा, उसके बाद वो निज़ाम नाफिस हो जाएगा। उस निज़ाम में कोई, कहते हैं माहिरीन के, तालीमी ख़राबी नहीं है, निसाब अच्छा है, निज़ाम अच्छा है, तरतीब अच्छी है, और बच्चों के पढ़ने में जो सहूलतें दी गई हैं वो सहूलतें बच्चों को ज़्यादा से ज़्यादा तालीम याफ्ता बनाने में मददगार है, मुआविन हैं। बहुत खूबियाँ लोगों ने उसमें देखी हैं और बहुत खूबियों का लोग ज़िक्र करते हैं, जो माहिरीन हैं दुनिया भर के निज़ामों के माहिरीन हैं वो भी उसकी तारीफ़ करते हैं। तो ये कोई गया गुजरा नहीं है, उस निसाब से वो ख़तरा नहीं है। उस निसाब में जो रूह शामिल की गई है वो रूह तौहीद के ख़िलाफ़ है और किसी मज़हब वाले को कोई ख़तरा नहीं है, सब के लिए वो बेहतरीन अच्छी चीज़ आ रही है। सिर्फ़ मुसलमान के लिए ये ख़तरा है कि उनके बच्चों के अंदर से तौहीद की स्पिरिट ख़त्म हो जाएगी। इसका ख़तरा सिर्फ मुसलमान को है और किसी को नहीं। तौहीद इसलिए कि पूरा का पूरा निज़ाम वो बनाया गया है शिर्क की बुनियादों पर, और उसका नाम हिंदुइज्म या हिंदू कल्चर नहीं रखा गया है, क्योंकि पता है कि इससे कोई कबूल नहीं करेगा, इसलिए उसका नाम रखा गया है भारतीय कल्चर। ये भारत का कल्चर है, आप भारतीय अपने को कहते हो तो मानना पड़ेगा, आपको इस मुल्क के कल्चर में ढलना पड़ेगा, आपके बच्चों को ढलाना पड़ेगा इसमें। ये चीज़ उन्होंने लाई, और इसी वजह से कोई कौम मुतफक्किर नहीं है सिवाय मुसलमानों, और मुसलमानों का भी जदीद तालीम याफ्ता तबका मुतफक्किर नहीं है, इसलिए कि उसने इस पॉलिसी का जायज़ा लिया है तालीम के मेयार की हैसियत से, तो उनको खूबियाँ ही खूबियाँ दिखाई दी, इसलिए वो भी मुखालिफ नहीं, वो मुसलमान भी मुखालिफ नहीं। अब सिर्फ वही मुखालिफ हैं जिन तालीम याफ्ता लोगों को मज़हब की भी अहमियत का पता है, अकीदे की अहमियत का पता है। हमारे ऐसे स्कॉलर्स और जदीद तालीम याफ्ता लोग, उन लोगों को फ़िक्र हो गई है, और उन्हीं के समझाने से हम उलमा ने समझा है कि इसमें ये ख़तरा है, और ये ख़तरा बहुत बड़ा ख़तरा है, मामूली ख़तरा नहीं। अब आप देख रहे हैं ये हुकूमत जो बिल पास करती है कदम पीछे अब तक तो नहीं हटाई है, ये एजुकेशन पॉलिसी में भी वो नहीं हटाएगी, ये बहुत सोच समझ कर मनसूबा बंद तरीके पर वो आए हैं सामने, ये कदम पीछे नहीं हटाएंगे। घुटने टिकवा रहे हैं किसानों के, और अब उनमें फूट डाली जा रही है, अब उनमें से कुछ लोग हुकूमत की तरफ होना शुरू हो चुके हैं, वो खुद ही टूट जाएगी तहरीक, वो खुद ही ख़त्म हो जाएगी। जिस कुव्वत से वो उठे थे तूफ़ान बन के उठे थे, आंधी बन के उठे थे, उस तूफ़ान आंधी को वहीं ख़त्म करने का सामान उन्होंने कर लिया है, वो पहले से रेडी हैं हर चीज़ के वास्ते, वो हमारी तरह गाफिल नहीं बैठे हुए हैं, वो पहले से तैयार बैठे हुए हैं, तैयारी करके बैठे हुए हैं वो। तो इस वजह से अब हमारा ये कहना कि हम मुसलमान नहीं मानेंगे, हम मुसलमान ये तालीमी पॉलिसी नहीं कबूल करेंगे, तो वो बोलेंगे कि दूसरे मानों में तुम ये कहना चाह रहे हो कि तुम, हम भारती नहीं, हम पाकिस्तानी हैं, ये कहना चाह रहे हो, तो ये तोहमत हम पर लगा दी जाएगी और हमारे लिए रास्ता और मुश्किल कर दिया जाएगा। इसलिए अब मुस्लिम बच्चे बच्चे वही पढ़ेंगे, और वही प्राइवेट स्कूलों में पढ़ाना होगा, और वही सरकारी स्कूलों में पढ़ाना होगा, आपके लिए बचने का कोई रास्ता नहीं रहेगा। क्या किया जाए, क्या ईमान का सौदा कर लेंगे, क्या तौहीद से हाथ धो लेंगे, क्या 25 करोड़ मुसलमानों के कम से कम 15 करोड़ बच्चों को जहन्नम की तरफ जाने के लिए दे देंगे, क्या करेंगे, नहीं मानेंगे, मुमकिन नहीं है। तब्दीली चाहेंगे, मुमकिन नहीं है, तो होगा क्या। इसके लिए वाहिद रास्ता अगर अब बाकी रह गया है तौहीद रिसालत अकीदा ईमान की सलामती का, तो सिर्फ एक है, एक है, एक है, और वो है मकातिब का सिस्टम, और कोई रास्ता नहीं।
मकतब मजबूत कीजिए, मकतब चल। अब सूरत हाल ये है कि मदरसा खोलना ज़रूरी नहीं है, मकतब खोलना ज़रूरी है। मदरसे की तालीम फ़र्ज़ किफ़ाया है और मकतब की तालीम फ़र्ज़ ऐन है। फ़र्ज़ ऐन की तरफ तवज्जो दीजिए। हंगामी औकात में सबको बसा औकात अपना काम छोड़ के भी दूसरा काम करना पड़ता है। कितने नाज़िम खाली बैठे हुए हैं, क्यों नहीं मकातिब कायम होते? और कितने लोग उलमा बेकार हैं, क्यों नहीं मकतब कायम होते? 8 महीने हमको मिले, 8 महीनों में हम कौम के बच्चों को कहाँ से कहाँ पहुँचा दे सकते थे अगर हम मकतब की मेहनत कर लिए होते इसके ऊपर। तो नहीं, हमने नहीं किया। याद रखिए मेरे दोस्तों, आपसे और आपके हवाले से, आपके इलाके के तमाम उलमा से, हुफ्फाज से, मुअज्जिनीन से, अइम्मा से दर्दमंदाना अपील है कि आप ये बात हर एक तक पहुंचा दीजिए कि अगर ये मकतब का सिलसिला बेहतर, मुनज्जम, मुखलसाना और नबी की मोहब्बत को अपने दिल में लेकर, नबी की उम्मत की मोहब्बत को बचाने के लिए आप नहीं करेंगे तो अल्लाह के नबी को मुंह नहीं दिखा सकेंगे। ये इतनी बड़ी जिम्मेदारी है। अब दूसरे काम कम किए जा सकते हैं, दूसरे कामों की ज़्यादा फिक्र अब ना करें तो चलेगा। अब इसकी फिक्र हो कि मिल्लत की नई नस्ल का ईमान हम मकतब से बचाकर स्कूल भेजें, अगर ये मोमिन बनकर नहीं जाएंगे तो मुशरिक बन के वापस आएंगे। ये सूरत हाल वहाँ पर हो चुकी है, उसका इंतज़ार है। अब उसका कोई टकराव नहीं है, टकराव कर भी नहीं सकते, मुकाबला नहीं हो सकता इसका। इसलिए जो अपने हाथ में है करने का इरादा कर लीजिए, चाहे वो आलिम भी ना हो, चाहे वो हाफिज़ भी ना हो, मगर आपकी गली में मकतब चलता है या नहीं चलता है, आपकी गली के कुल बच्चे मकतब को जाते हैं कि नहीं जाते हैं, आप चाहे हाफिज़ ना हो, आलिम ना हो, लेकिन अपनी गली की फ़िक्र कीजिए, अपनी गली के हद तक फ़िक्र कर लीजिए, मेरी गली के बच्चे मकतब जाते हैं कि नहीं जाते हैं, इसकी फ़िक्र कीजिए। वरना ये तूफ़ान है, तूफ़ान है और बहुत बहुत ख़तरनाक तूफ़ान है। और वो आए, सुनामी आई थी होगी तो आकर के कुछ लोगों को हलाक करके गई होगी। जो ईमान पे मरे जन्नत में गए, और जो बेईमान में गए अपने अंजाम को गए, इतना ही तो हुआ। ये तूफ़ान, ये सैलाब, ये मौजें हमारी ज़िंदगी ले सकती हैं, हमारी जान ले सकती हैं, लेकिन ये जो तूफ़ान, जो सैलाब आ रहा है और मज़बूत मौज, ख़तरनाक मौज की शक्ल में आ रहा है, ये हमारे बच्चों का ईमान लेने वाला है, उससे कम के लिए राजी नहीं है, ईमान लेने वाला है। निफाक, दजल, दज्जाली बातें, दज्जाली ऑडियोज, दज्जाली वीडियोस और दज्जाली क्या कहते हैं आपका सोशल मीडिया और दज्जाली प्रिंट मीडिया और दज्जाली इलेक्ट्रॉनिक मीडिया, सारा का सारा इस वक्त दज्जाल के मददगार बने हुए हैं। कोई तौहीद का हामी नहीं है और कोई ईमान और इस्लाम का मददगार नहीं। तो आप कैसे बचेंगे, कैसे अपने बात को फैलाएंगे, कैसे काम करेंगे? बच्चे अभी अपने हाथ में हैं, अपने ही घर में उनको ऐसा मोमिन बनाओ, ऐसा पक्का मुवाहिद बनाओ, ये पहाड़ टकराए, इससे मौजें टकराएं, मौजें टूट जाएं, लेकिन हमारे बच्चे का ईमान न टूटने पाए। ऐसा यकीन बनाना, ऐसी मोहब्बत नबी की पैदा कर देना, ऐसी मोहब्बत अल्लाह की मारिफत पैदा कर देना, कुरान से ताल्लुक़ जोड़ देना और अकीदे अच्छी तरह घोल के पिला देना, इसके बगैर हम मोमिन नहीं हैं। ये मेहनत फ़र्ज़ ऐन है। अब अगर ये मेहनत हम नहीं करेंगे तो फिर हमारी दूसरी खिदमतें हमें निजात नहीं दिला सकेंगी। ये अहम खिदमत आ गई है हमारे सामने, और हालात बदलते हैं, अहकाम बदलते हैं, ज़माना बदलता है, तरीक़े बदलते हैं। जो ज़्यादा ज़रूरी बात सामने आए, ज़्यादा ज़रूरी काम है, ज़्यादा अहम काम है, उसको इस्लाम में एक कानून है, इस्लाम में एक कानून तरजीहात है, तरजीहात का इस्लाम में एक इल्म है बाकायदा, कब किस चीज़ को आगे बढ़ाया जाए, कौन सी चीज़ को आगे बढ़ाया जाए। इस वक्त मकातिब के निज़ाम को आगे बढ़ाना हर काम के मुकाबले में अहम काम है।
इसकी तरफ हमें तवज्जो देने की ज़रूरत है। आप सब हजरात यहाँ से अज़्म लेकर इरादा लेकर जाएं, जहाँ से भी आए हैं वहाँ जाकर अपने उलमा को चौकन्ना करें, अपने अइम्मा को, अपनी अपनी मस्जिद के इमाम को, अपने अपने मस्जिद के मुअज्जिन को, महल्ले में रहने वाले हाफिज़ान कुरान को अपने घर में दावत दीजिए, चाय पानी पर नाश्ते पर बुलाइए या आप उनको मुर्ग बिरयानी खिलाइए, बुला लीजिए, एक मौका मिल जाएगा उन सब से दोस्ती का। और उन सब से कहिए आज हम आपको बुलाए हैं, और आपको भी ताज्जुब होगा कि क्यों हमें ख्याल आ गया कि आपको हमने आज बुलाया है, ना शादी है, ना अकीका है और ना वलीमा है, ना कुछ, हम आपको क्यों बुलाए हैं खाने पर। हम आपको इसलिए बुलाए हैं, एक दर्द अपने सीने में लाए हैं, वो दर्द बांटना चाहते हैं, एक फ़िक्र अपने जहन में लाए हैं, वो फ़िक्र आपके अंदर मुंतकिल करना चाहते हैं। ये काम मैं नहीं कर सकता, मैं आपकी मदद करूँगा, आप ये काम करो, इसके लिए करो। अगर करेंगे भाई इंशाल्लाह, इंशाल्लाह ताला अगर आप ये काम करेंगे बच्चों को हम बचा लेंगे, वरना दोस्तों ना मैं रहूँगा ना आप रहेंगे, हमारी नस्ल कहाँ रहेगी, अल्लाह बेहतर जानता। हमारे नबी की रूह कितनी तड़पेगी हम नहीं बता सकते। 25 करोड़ मुसलमानों की औलाद के दीन का और तौहीद और अकीदे का सवाल है। हमारे नबी कितना तड़पेंगे हम नहीं कह सकते, हमारे अल्लाह को कितना गुस्सा आएगा हम नहीं कह सकते। इसलिए जिम्मेदारियों को पूरा करो। हमारे हम हकीर हैं, हम कमज़ोर हैं, हम ज़ईफ़ हैं, वसाइल से महरूम हैं, ना इख्तदार हमारे पास है, ना फौज है, ना लश्कर है, ना माल है, ना दौलत है, ना तिजारतें हैं, ना ज़मीनें हैं, हमारे पास कुछ नहीं, हम कमज़ोर हैं, पर हमारे दिलों में हमारे अल्लाह पे भरोसा है। और एक बात हमारे पास है जो सब बातों की महरूमी को बर्दाश्त कर ले सकती है, वो ये लना मौलाना वला मौला लकू, हमारे पास मौला है, तुम्हारे पास मौला नहीं। अल्लाहु मौलाना वला मौला लकुम, लोगों ने कहा हमारे पास उज्जा है, हुजूर ने फरमाया हमारे पास मौला है, तुम्हारे पास मौला नहीं। बस सहाबा इसी पे जिए, सहाबा इसी पे खड़े, और सहाबा ने जंगें जीती। लना मौलाना वला मौला लकुम, हमारे लिए अल्लाहु मौलाना वला मौला लकुम, अल्लाह हमारा मौला है, तुम्हारे पास मौला नहीं है, अब चलो लड़ेंगे, कौन जीतता है देख लेंगे। अपने अल्लाह को अपना मौला मानकर, अपने मौला के भरोसे पर हमें ये जंग जीतनी है कि इस मुल्क की, इस धरती पर बसने वाले मुसलमानों में एक घर में एक भी मुल्हिद नहीं बनेगा, एक भी दहरियत को, शिर्क को कबूल नहीं करेगा, ये हमें यकीनी बना लेना है, वरना हमारे जीने से मर जाना बेहतर है और ज़मीन पर रहने से ज़मीन के नीचे चले जाना बेहतर। अगर हम ये नहीं कर सके, बड़ी बात है, बहुत अहम बात है, बहुत अहम बात है। लड़ाई झगड़े छोड़ो, आपस के अख्तलाफात ख़त्म करो, तुम्हारी मौत के फैसले हो रहे हैं और तुम मामूली मामूली बातों में रिश्ते तोड़े हुए हो, पड़ोसियों से लड़े हुए हो और आपस में इंतशार, इख्तलाफ, झगड़े, मौलवी मौलवी का इख्तलाफ, इमाम इमाम का इख्तलाफ, हाफिज़ हाफिज़ का इख्तलाफ, लीडर लीडर का इख्तलाफ, सब मिलकर तितर बितर हैं और दुनिया चाह रही है कि हम ऐसे ही रहें, और बल्कि इसमें और इजाफा किया जाए ताकि हमें सोचने का, संभलने का मौका ही ना मिले और हम बर्बाद कर दिए जाएं। तो इसलिए फितने ख़त्म करो, इख्तलाफात ख़त्म करो, झगड़े ख़त्म करो, अल्लाह के नाम पर एक उम्मत बनकर इस उम्मत को आने वाले फितनों से बचाओ। हज़रत उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने हज़रत हुज़ैफ़ा से पूछा था कि फितनों के बारे में क्या जानते हो, उन्होंने कहा कि फितनतुर रजुल फी मालिहि व अहलिहि व जारिहि व कफ़ारतुहा अस्सलात व सियाम व सदक़तु, ये सब कहा बुखारी शरीफ में हदीस है ना। तो हुज़ूर हज़रत उमर ने कहा मैं ये नहीं पूछ रहा हूँ, ये फितने मुझे मालूम है, ये फितने नहीं पूछ रहा हूँ, मैं उन फितनों के बारे में पूछ रहा हूँ जो दरिया की मौजों की तरह ख़तरनाक और ख़ौफनाक होंगे। ये जो फितना आ रहा है मुसलमानों के हक़ में, ये फितना दरिया की मौज की तरह ख़तरनाक है, ये घर बैठ के मुकाबला नहीं कर सकते, ये अपना घर मजबूत है इसलिए नहीं बच सकते, मैं मस्जिदें हैं इसलिए नहीं बच सकते, अदानें हो रही इसलिए नहीं बच सकते, नमाज हम पढ़ लेते हैं इसलिए नहीं बच सकते, ये मौज बहुत ख़तरनाक मौज है,
वो इन सब चीज़ों के ऊपर से बहा के ले जाएगी। अगर हमारा अकीदा मजबूत नहीं, हमारा दीन मजबूत नहीं और हमारे हमारे बच्चों को अल्लाह रसूल की मारिफत नहीं और न उनकी मोहब्बत नहीं, तो फिर ये तूफ़ान और ये मौज सबको बहा के ले जाएगी। का गुस्सा इस सही सब ख़त्म हो जाएगी। अल्लाह बचाए, अल्लाह बचाए। मैं दोस्तों और बुजुर्गों मायूसी की बातें नहीं कर रहा हूँ कि कोई मायूस हो, मायूस किसी को नहीं, मोमिन मायूस होता ही नहीं, मोमिन मायूस होता ही नहीं। और नबी का ग़ुलाम कभी मायूस नहीं होता है, नबी का ग़ुलाम हमेशा हिम्मत और हौसले से रहता है। इसलिए ये मायूस करने के लिए नहीं कह रहा हूँ, बेफिक्रियों को ख़त्म करने के लिए, गफलतों के इजाले के लिए कह रहा हूँ कि हमारी बेफिक्री और गफलत ख़त्म हो जाए, हम अपने अपने इलाकों में कुछ करने वाले बन जाएं, अपनी अपनी बस्तियों में हमारे ज़रिए से हमारे नबी की उम्मत की नस्ल बच जाए और महफूज हो जाए। इसके लिए हमें करना है। अब जो मस्जिदें, नमाजें, अजानें दिखाई दे रही, इसको काफ़ी मत समझो, ये हमारे बाद वालों का किस्सा है। अगर हम नहीं बचाएंगे तो हमारे बाद वालों को कौन बचाएगा? ये किस्सा उनका है। इन मनाजिर से खुश मत हो जाओ, इतने सारे लोग लॉकडाउन भी है, मस्जिद में जमा हैं और बैठे हुए, इतने हाफिज़ कुरान हैं, हम कैसे भटकेंगे? ये अब हैं, इनका मसला नहीं है। अब जो गोदों में पल रहे हैं उनका मसला है, अब जो स्कूलों में जाने वाले हैं उनका मसला है। तो इसलिए हमें अपने दीन की हिफाजत खुद कर लेनी है, अपने अकीदे की हिफाजत खुद कर लेनी है। ना आसमान का फरिश्ता करेगा, ना कोई हुकूमत करेगी, आपको खुद करना है। अपनी फिक्र करो, अपनी फिक्र करो। अल्लाह पाक मुझे आपको सबको तौफीक अमल नसीब फरमाए और हम सबको अल्लाह की मारिफत कामिल नसीब फरमाए, तौहीद खालिस नसीब फरमाए और सैयदना मोहम्मद रसूलुल्लाह की मारिफत नसीब फरमाए, उनसे सच्ची मोहब्बत नसीब फरमाए, कुरान की मारिफत नसीब फरमाए और उसकी इताअत की तौफीक अता फरमाए। और अल्लाह हम सबको अपने नबी का सच्चा वफादार सिपाही बना दे, अपने नबी का आशिक सादिक बना दे अल्लाह ताला, और उनकी कुढ़न को, उनकी चुभन को और उनके दिल की जलन को महसूस करने वाला बना दे और उससे उनको बचाने की तो कोशिश करने की तौफीक नसीब फरमाए। आमीन। वा आखिरु दावाना अनिल हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन।